سلام هي حتى مطلع الفجر. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ناظرین, جیمز ٹی وی کی لائیو سحر ٹرانسمیشن مطلع الفجر میں حاضر خدمت ہیں. ناظرین, آج کا پروگرام خصوصی نشریات ہیں جو کہ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے یوم وصال کی مناسبت سے ترتیب دی گئی ہے. آج ہمارے ساتھ تمام شخصیات جو ہمارے سیٹ پر موجود ہیں وہ بھی تمام خواتین ہیں, اور میزبانی کے فرائض بھی خواتین ہی سر انجام دے رہی ہیں. میں منیرہ خان اور میں معصومہ زہرہ حاضر خدمت ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین, اس خوبصورت محفل کی شروعات کرتے ہیں. سب سے پہلے میں ملتمس ہوں قاریہ الشبا سے کہ وہ قرآنی آیات کی تلاوت پیش فرمائیں. قاریہ الشبا. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ومن اللیل فسبحه وأدبار السجود. واستمع يوم ينادي المناد من مكان قريب. يوم يسمعون الصيحة بالحق, ذلك يوم الخروج. إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير. يوم تشقق الأرض عنهم سراعا, ذلك حشر علينا نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم وما فذكر بالقرآن من يخاف وعيد.
صدق الله العظيم. سبحان اللہ. یہ تھی قاریہ الاشبا جو سورہ قاف کی تلاوت پیش فرما رہی تھی. اب میں ملتمس ہوں پلوشہ گل سے کہ وہ ان آیات ربانی کا مفہوم پیش فرمائیں. پلوشہ گل. بسم اللہ الرحمن الرحیم. خدائے رحمان رحیم نے اس کتاب عظیم کو اس لیے نازل کیا ہے کہ اس نے اشیاء کائنات اور نوع انسان کی نشو و نما کی ذمہ داری لے رکھی ہے. وہ پوری ہو جائے یہ نشو و نما وحی کی رہنمائی کے بغیر ممکن نہیں. چونکہ انسانی دنیا میں خدا کی ذمہ داریاں انسانوں کے ہاتھوں پوری ہوتی ہیں, اس لیے خدا کے بندوں کے لیے ضروری ہے کہ وہ جس کام کا بھی ارادہ کریں اس سے مقصد خدا کے اس پروگرام کی تکمیل ہو. بہرحال یہ لوگ جو کچھ تمہارے خلاف کہتے ہیں اس سے تم دل برداشتہ نہ ہو, بلکہ نہایت استقامت سے اپنے پروگرام پر جمے رہو اور اپنے نشو و نما دینے والے کے نظام ربوبیت کو پیکر حمد و ستائش ثابت کرنے یعنی عملاً متشکل کرنے کے لیے مسلسل جد و جہد کرتے رہو, صبح شام رات کی تنہائیوں میں اور وقت سحرگاہی. اس کے بعد ان مخالفین سے ٹکراؤ ہوگا. جس دن جنگ کے لیے آواز دینے والا بہت قریب سے آواز دے گا, یعنی یہ لوگ حملہ کرنے کے لیے مدینہ کے قریب آ پہنچیں گے, اس دن جنگ کے لیے پکارنے والے بغل کی آوازیں حقیقت بن کر سامنے آ جائیں گی. اس وقت ہر ایک کو باہر نکل کر میدان میں آ جانا ہوگا. پھر میدان جنگ میں موت اور حیات کا فیصلہ ہمارے قانون صلاحیت کے مطابق ہوگا, یعنی وہی گروہ زندہ رہے گا جس میں زندہ رہنے کی صلاحیت ہوگی, اور اس تصادم کا آخری نتیجہ بھی کشمکش حق و باطل کے قانون کے مطابق نکلے گا. اس وقت زمین ان کے سامنے سے بڑی تیزی سے پھٹتی جائے گی, یعنی وہ آگے نہیں بڑھ سکیں گے, پیچھے ہٹتے جائیں گے. ان لشکروں کو میدان جنگ میں اکٹھا کر دینا ہمارے لیے کچھ بھی مشکل نہیں ہوگا. لہٰذا تو ان کی باتوں کی طرف نہ جا. ہم جانتے ہیں جو کچھ یہ کہتے ہیں تو ان پر مستبد حاکم بنا کر نہیں بھیجا گیا کہ انہیں زبردستی غلط راستے سے روک دے. تو ان کے سامنے قرآن پیش کرتا جا, اس سے وہ شخص نصیحت حاصل کرے گا جو ہمارے قانون مکافات کی کار فرمائی سے ڈرتا ہے, یعنی اس قانون سے جس کے مطابق ہر غلط روش کا نتیجہ تباہی اور بربادی ہوتا ہے. صدق اللہ العظیم. سبحان اللہ. یا صاحب الجمال و یا سید البشر من وجہک المنیر لقد نور القمر لا یمکن الثناء کما کانا حقہ بعد از خدا بزرگ توئی قصہ مختصر. بارگاہ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں ہدیہ نعت پیش کر رہی ہیں سیدہ ماریا فہد. سلام هي حتى مطلع الفجر. جیمز ٹی وی کی براہ راست سحر نشریات مطلع الفجر میں دیکھیے نوجوانوں کی ذہنی آزمائش کے لیے قرآنی قوانین اور تعلیمات پر مشتمل روح قرآن کوئز شو عبدالغنی انصاری کے ساتھ. Ah.
का सदका है दुनिया जिंदगी है। आपसे वुसअते कोनो मकाम में जिंदगी है। मेरा हुस्ने बंदगी है आपकी सीरत का फैज। मेरा हुस्ने मेरे सजदों में खुलूस बंदगी है आपसे। मेरे सजदों से बंदगी है आपसे। आपका सदका है दुनिया आप ही तकसीम करते फरासत के नजूम आप ही तकसीम करते हिदायत मांगती है आपसे। अक्ल इंसानी हिदायत मांगती है है दुनिया। आपने रोशन किए हैं आदमियत के हर जमाने में वकारे आदमी है।
زمانی میں وقار آدمی ہے آپ سے آپ کا صدقہ ہے دنیا سبحان اللہ ماشاء اللہ ناظرین کرام یہ تھیں عالمی شہرت یافتہ ثنا خان محترمہ سیدہ ماریا فہد اور اس خوبصورت نشریات کا آغاز ہو چکا ہے ناظرین اور جس طرح آغاز میں منیرہ خان نے آپ کو بتایا کہ آج کی یہ خوبصورت محفل بالخصوص ترتیب دی گئی ہے جناب حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے یوم وصال کے مناسبت سے اور اسی لیے آج ہم نے اس ٹرانسمیشن میں جتنے بھی مہمانوں کو دعوت دی ہے وہ سبھی خواتین ہیں مختلف شعبوں سے تعلق رکھتی ہیں ان کا مختصر سا تعارف پیش کرتی چلوں اور اس ٹرانسمیشن کو آگے بڑھاتے ہیں ہمارے ساتھ موجود ہیں میم عابدہ قدیر ان کا تعارف ویسے تو بہت طویل ہے ان سے بات ہوگی تو ہم ان سے بات کریں گے اور ڈفرینٹ موضوعوں پر ان سے بات ہوگی لیکن ان کا تعارف کچھ یوں ہے کہ آپ تقریباً 20 سال سے شعبہ تدریس سے وابستہ ہیں اور ایک عرصے سے سٹی اسکول میں نہ صرف اردو پڑھا رہی ہیں بلکہ اسی سبجیکٹ کی کوآرڈینیٹر بھی ہیں آپ کا تعلق ایک ادبی گھرانے سے ہے اور ماشاءاللہ آپ کی دو صاحبزادیاں بھی شعبہ تدریس سے وابستہ ہیں اور آپ ایک بہت اچھی مینٹور ہیں خاص طور پر بچوں کی تربیت کے حوالے سے ہمیشہ آگے رہتی ہیں میم ہم آپ کو آج کے ٹرانسمیشن میں خوش آمدید کہتے ہیں آپ سے بات کریں گے کچھ ضروری موضوعات پر خاص طور پر تربیت کے حوالے سے اور ان کے ساتھ موجود ہیں جنہیں آپ نے ابھی سنا بھی ان کی خوبصورت آواز کو بھی سنا ماشاءاللہ ثنا خان ہیں خوبصورت لہن کی مالک ہیں اور اس خوبصورت نعت خوانی کے ساتھ ساتھ آپ حیدرآباد کی نمائندگی کرتے ہوئے کئی مرتبہ آل پاکستان مقابلہ نعت خوانی جیتنے کا اعزاز بھی رکھتی ہیں اور آپ کا تعلق بھی شعبہ تدریس سے ہے اور حال میں دی اسمارٹ اسکول میں بطور ہیڈ اپنی خدمات سر انجام دے رہی ہیں بطور پرنسپل وہاں پر کام کر رہی ہیں تو آپ سے دونوں ہی موضوعات پر بات بھی ہوگی نعتیں بھی سنیں گے آپ سے اور خاص طور پر تعلیم کے حوالے سے بھی آپ سے ضرور بات کریں گے ہم آپ کو ویلکم کہتے ہیں اور ان کے ساتھ ہمارے ساتھ موجود ہیں ایک ایسی شخصیت جو معاشرے کی فلاح کے لیے سماجی کام سر انجام دیتی ہیں ہم ویلکم کہتے ہیں محترمہ انیسہ صدیقی صاحبہ کو جو کہ ایک ہیومن رائٹس ڈیفینڈر ہیں اور اس کے ساتھ ہی آپ چیئرمین انیسہ سوشل ورکنگ ٹیم ہیں اور اس کے ساتھ ناظرین مختلف قسم کے کام جو اس معاشرے کو فلاح دینے کے لیے کرنے چاہیے ان میں ہمیشہ سرگرم عمل رہتی ہیں ان میں فری بلڈ ڈونیشن ہو یا ہیلتھ کیمپس ہوں یا پھر خواتین کی تربیت کے لیے جو کام ہوتے ہیں اس میں ہمیشہ کوشاں رہتی ہیں میم ہم آپ کو بھی خوش آمدید کہتے ہیں اور صرف یہی نہیں ان کے ساتھ ہمارے ساتھ موجود ہیں بناز سید معصوم علی ناظرین یہ 8 سال کی عمر سے کراٹے سیکھنے سے انہوں نے اپنی اسپورٹس فیلڈ کا آغاز کیا اسپورٹس فیلڈ سے ان کا تعلق ہے اور اس کے بعد 2017 سے تائیکوانڈو جوائن کیا اور اس کے بعد بطور اسپورٹس ٹرینر اور کوچ کاؤنٹی اسکول میں اپنی خدمات انجام دیتی رہی ہیں اور حال میں آرمی پبلک اسکول میں بطور اسپورٹس انسٹرکٹر کام کر رہی ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ وہ تمام مختلف کھیل جو ایک اسپورٹس کوچ کو خاص طور پر آنے چاہیے اس میں بھی مہارت رکھتی ہیں وہ کون سے کھیل ہیں کس طرح سے اس طرف ان کا رجحان ہوا اس پر بھی ہم آپ سے بات کریں گے اور اسپورٹس فیلڈ کے حوالے سے بھی آپ سے کچھ سوالات کریں گے اور ان کے ساتھ ناظرین کرام ہمیں جوائن کیا ہے دو ثنا خان رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہمارے ساتھ موجود ہیں دونوں بہنیں ہیں ماشاءاللہ بہت خوبصورت آواز کے مالک ماہم عائشہ ہمارے ساتھ موجود ہیں ہم آپ کو ویلکم کہتے ہیں اور ان کے ساتھ ایک کم سن ثنا خان رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم علیزہ بھی ہمارے ساتھ ہیں ہم آپ سے بھی نعت سنیں گے آپ کو بھی ویلکم کہتے ہیں ناظرین آج کی محفل کی یہی خوبصورتی ہے کہ مختلف شعبوں سے تعلق رکھنے والی خواتین آج یہاں موجود ہیں اور میرے خیال میں یہ ایک بہت ہی خوبصورت خراج عقیدت ہے جناب حضرت خدیجہ سلام اللہ علیہا کے لیے اور ناظرین ہمارے ساتھ معاشرے کا ایک وہ حساس کردار جو ہمیشہ اس ٹرانسمیشن کا حصہ ہوتا ہے ایک شاعر چونکہ آج کی محفل خواتین کے حوالے سے ہے تو آج ہمیں جوائن کریں گی ایک شاعرہ محترمہ رانا ناہید رانا ہمارے ساتھ ہوں گی
लाइव कॉल के जरिए हम उन्हें प्रोग्राम में शामिल करेंगे और आपकी खूबसूरत नशरियात जो देख रहे हैं इसका हिस्सा बन सकते हैं। आज की डिफरेंट फील्ड से ताल्लुक़ रखने वाली ख़वातीन से सवालात कर सकते हैं। हमारा व्हाट्सएप नंबर आपकी स्क्रीन पर है 03133161636। इस नंबर पर कॉल के ज़रिए या फिर कमेंट्स के ज़रिए हमें अपने सवालात और आरा से ज़रूर आगाह करें। यहाँ पर हम लेंगे एक मुख्तसर सा वक्फा, वक्फे के बाद हाजिर होते हैं। देखते रहिए सहर नशरियात मतलाइल फज्र। रमज़ानुल मुबारक की पुरकैफ सातों में मैं मोहम्मद उमर ला रहा हूँ 15 से 25 साल के नौजवानों के लिए तकरीरी मुकाबला अल्लामहुल बयान सहर नशरियात मतलाइल फज्र में देखना ना भूलें सिर्फ जेम्स टीवी पर। जेम्स टीवी की बराह रास्त सहर नशरियात मतलाइल फज्र में देखिए नौजवानों की ज़हनी आजमाइश के लिए कुरानी कवानीन और तालीमात पर मुश्तमिल रूहे कुरान क्विज़ शो अब्दुल गनी अंसारी के साथ। रमज़ानुल मुबारक में अगर हो रही है आपकी बिस्मिल्लाह या आमीन या हो रही है आपकी रोज़ा कुशाई तो भेजें हमें अपनी तस्वीर स्क्रीन पर दिए गए व्हाट्सएप के नंबर पर और बन जाएं हिस्सा हमारे खबरनामे का जिसका नाम है खैर खबर। देखना ना भूलें सार नशरियात मतलाइल फज्र में सिर्फ जेम्स टीवी पर। नाज़रीन मुख्तसर से वक्फे के बाद हाजिर खिदमत हैं। जैसे कि आपको बताया था कि हमारे साथ लाइव कॉल पर हमारे साथ शायरा मौजूद होंगी तो इन्होंने हमें ज्वाइन कर लिया है। आइए इनसे बात करते हैं। हैदराबाद की नुमाइंदा शायरा राना नाहिद रैना साहिबा से। अस्सलाम वालेकुम मैम। वालेकुम अस्सलाम मैम, कैसी तबीयत है? ठीक है, खैरियत से हैं? मैम सबसे पहले तो मैं आपको जी बहुत शुक्रिया। बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया आपकी हौसला अफजाई का। मैम आपको सहर नशरियात मतलाइल फज्र में खुश आमदीद कहते हैं
और हम चाहेंगे कि आप हमें कोई नातिया कलाम सुनाएं। जी जी सर इरशाद। कोई भी उस्ताद कहीं नहीं, कोई भी उस्ताद कहीं नहीं है, बेशक सुभान अल्लाह, कोई भी उस्ताद कहीं नहीं है, वो शाहकारी जमाल खालिक, वो ऐतबारे कमाल खालिक, वाह सुभान अल्लाह, वो सीरतन हसी है, कोई भी उस्ताद कहीं नहीं है, बेशक सुभान अल्लाह, कमी का एहसास बढ़ गया है जो उसकी आई यहाँ सवारी की, कमी का एहसास बढ़ गया है उसकी आई यहाँ सवारी, अजल अबद को मिलाने वाला उसी का है एक फैस जारी, वो चांद हीरा का इमाम है सारी अंबिया का, चांद है कलवते हीरा का इमाम है सारी अंबिया का, बेशक सुभान अल्लाह, ये मेरा ईमान है यकीन है कोई भी गुस्सा कहीं नहीं है, बेशक सुभान अल्लाह, पर ऐसा राहबर है चले तो रस्तों को जगमगा के, वाह वाह वाह, पर ऐसा राहबर है चले तो रस्तों को जगमगा दे, ऐसा कि पहले खुदबा रुके तो मंजिल नई बना दे, किरदार दीने में उसी की गुफ्तार से मंजिल, सादिकुल बात है हमी है कोई भी उस्सा कहीं नहीं, बेशक कोई भी उस्सा कहीं नहीं है, सुभान अल्लाह, बादिश दिलो नजर पर करम की बारिश उसी के जलवों से हो रही है, दिलों नजर पर करम की बारिश उसी के जलवों से हो रही है, याद की नर्म कर्म लहरें दिलों में अखलाक हो रही हैं, सुभान अल्लाह, की नर्म कर्म लहरें दिलों में अखलाक हो रही हैं, बुक रोशनी है उस नफस नफस ताजगी है उसकी, वो अर्श मंजिल है दिल नशीन है, वाह वाह वाह, कोई भी उस कहीं नहीं, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, कभी फलक पर कभी जमीन पर, कभी फलक पर कभी जमीन पर, ना मरहले हैं ना फासले हैं, कभी फलक पर कभी जमीन पर, ना मरहले हैं ना फासले हैं, ये इर्तका के सफर है जितने उसी के ये सारे सिलसिले, वाह वाह वाह, उसी के ये सारे सिलसिले, वाह, ये असमत इबारत उससे हर एक रफत, जमी फलक है फलक जमी है, वाह, कोई भी गुस्सा कहीं नहीं है, सुभान अल्लाह, मोहम्मद एक नाम ही नहीं है, ये एक मंबा है राहत, बेशक वाह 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 सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, ही नहीं है ये एक मंबा है राहत, उसी के फैज़ अतम से बेशक गुलाम है दरवाजा पर करूंगा, सुभान अल्लाह, उसी के फैज़ अतम से बेशक दरवाजा बंद करूंगा, सुरूर मेरा यही हैराना, जी बहुत बहुत शुक्रिया मैम, आपने हमें ज्वाइन किया लाइव कॉल के ज़रिए और कुछ टेक्निकल इश्यूज़ की वजह से लाइन ड्रॉप हो गई है, लेकिन आपका बेहद शुक्रिया, आपने अपना कलाम सुनाया और हमारे साथ लाइव कॉल पर मौजूद थी राना नाहिद राना साहिबा, और मैं चाह रही हूँ कि इसी तसलसल में तहत में हमने नात सुनी है तो एक नात हम तरन्नुम में भी सुने, और नात रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पेश करने के लिए मैं दावत दूंगी माहम आयशा को,
एक खूबसूरत सा कलाम हमें सुनाए। क्या खबर क्या सजा मुझको मिलती, क्या खबर क्या सजा मुझको मिलती, मेरे आका ने इज्जत बचा ली, फिर दे इसिया मेरी मुझ से लेकर काली कमली में अपनी छुपा ली, वो अता पर अता करने वाले और हम भी नहीं टलने वाले, वो चलने वाले, जैसे दाता है वैसे सवाली, जैसे मंगता है वैसे भिखारी, मैं गदा हूँ मगर किसके दर का, जो सुल्तान कौन मका है, मैं गदा मगर किसके दर का, वो जो सुल्तान कौन मका है, उनके कदमों में मेरी जबी है और हाथों में रोजे की जाली, उनके कदमों में मेरी जबी है और हाथों में रोजे की जाली, मेरी उम्र अब सफर की जरूरत नहीं है, मेरी उम्र रवाब ठहर जा, अब सफर की जरूरत नहीं है, उनके कदमों में मेरी जबी है और हाथों में रोजे की जाली, कोई बात मुखालिफ से कह दो अब मेरी रोशनी मुझसे न छीने, कोई बात मुखालिफ से कह दो अब मेरी रोशनी मुझसे न छीने, मैंने आंखों की शम्में जला कर, मैंने आंखों की शम्में जला कर दिल में तहपा की शम्में जला ली, मैंने आंखों की शम्में जला कर दिल में तहपा की शम्में जला ली, मैं मदीने से क्या आ गई हूँ,
घर के अंदर फिजा सुनी सुनी, घर के बाहर समा खाली खाली, घर के अंदर फिजा सुनी सुनी, घर के बाहर समा खाली खाली, क्या खबर क्या सजा मुझको मिलती, मेरे आका ने इज्जत बचा ली। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, माशाल्लाह, बहुत ही खूबसूरत कलाम पेश कर रही थी महाम आयशा। नाज़रीन, रमज़ानुल मुबारक एक ऐसा महीना है जिसमें हम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जितना जिक्र करें, मेरा ख्याल है उतने ही हमारी इबादत में, हमारी नेमतों में, हमारे सवाब में इजाफा होता है। और ये जो मैं कहती हूँ, जिक्र करने का जो तरीका है वो सिर्फ और सिर्फ इस तरह नात पढ़कर ही नहीं बल्कि नात अमली तौर पर भी पेश की जा सकती है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उस्वाए हसना पर अमल कर भी हम नात पेश कर सकते हैं अमली तौर पर। और आज जिन शख्सियात ने हमें ज्वाइन किया है वो ऐसा कर भी रहे हैं, अपने अमल के जरिए मुआशरे की फलाह के लिए काम कर रहे हैं और कई अरसों से तरबियत के हवाले से और तालीम के हवाले से भी काम कर रहे हैं। मैं बात करना चाहूँगी मैम आबिदा कदीर से, हमारे साथ मौजूद हैं। मैम, एक सवाल है जो एक यंगस्टर होते हुए समझ ले मेरे जहन में आता है। आप माशाल्लाह 20 साल से तदरीसी अमल में सरगर्म हैं, आप काम कर रही हैं, एक सिस्टम का हिस्सा हैं, तालीम के मैदान में बहुत सारे बच्चे आपके सामने पढ़कर गए होंगे। आप क्या देखती हैं कि पुराने वक्तों में बच्चों के बिहेवियर के हवाले से, खासतौर पर मैं बात करूंगी रवैयों के हवाले से, उस वक्त क्या रवैये थे और आज आप उन रवैयों में क्या तब्दीली महसूस करती हैं कि बच्चा, क्या आपको लगता है कि बहुत ज़्यादा टेक्निकल जो सहूलियात हैं उसकी वजह से बहुत ज़्यादा शार्प तो हो रहा है, ये बात नो डाउट है, उसके पास नॉलेज बहुत ज़्यादा है, लेकिन तरबियत और रवैये के हवाले से आप क्या कहना चाहेंगी कि क्या चेंज आप फील करती हैं? سوال جو آپ نے تربیت کے حوالے سلام ہی حتی مطلع الفجر جیمز ٹی وی کی براہ راست سحر نشریات مطلع الفجر میں دیکھیے نوجوانوں کی ذہنی آزمائش کے لیے قرآنی قوانین اور تعلیمات پر مشتمل روح قرآن کوئز شو عبدالغنی انصاری کے ساتھ۔ جی بیٹا، آپ نے بہت اچھا سوال کیا۔ یہ 20 سال کا سفر جو تدریسی سفر ہے، جی، اس میں یقیناً بہت زیادہ نشیب و فراز آئے، اور میں نے یہ محسوس کیا ہے کہ پہلے جو ہمارے طلبہ تھے ان میں ایک رسپیکٹ ریگارڈ تھا، اور اگر کہیں سے ان کے استاد نظر آ جاتے تھے تو وہ ان کو سلام کرنا اپنا فرض سمجھتے تھے۔ بالکل۔ لیکن آہستہ آہستہ یہ ویلیوز یا اخلاقیات ختم ہو رہی ہیں، اور اس میں ہم صرف نوجوان نسل کو قصوروار نہیں ٹھہرا سکتے، اس میں جو ایک تربیت کا حصہ ہوتا ہے اس میں گھر بھی شامل ہے، ان کے پیرنٹس اور ماحول، یعنی پورا انوائرمنٹ۔ تو ہر چیز اگر اگینسٹ ہو، ہر چیز بہت تیزی سے تبدیل ہو رہی ہو، تو وہاں پر کسی ایک کو مورد الزام نہیں ٹھہرایا جا سکتا۔ بالکل ایسا ہی ہے۔ میں نے ابھی کافی دنوں سے میں یہ دیکھ رہی ہوں کہ بچے ڈسٹرب ہیں، اور وہ اپنی جو بھی ان کی ذہنی اسٹریس ہے وہ شیئر نہیں کرتے، اور خود کو انٹرنیٹ میں اور موبائل گیمز میں
غرق کر لیتے ہیں اور اس یہ صرف ایک شوق نہیں ہے, یہ ان کی مصروفیت کا ایک بہانہ بھی ہے. کیونکہ آپ یہ دیکھیں کہ جس تیزی سے ہم جو پریکٹیکل ہوتے جا رہے ہیں اور پیرنٹس بہت ورکنگ ہوتے ہیں, تو وہاں کہیں نہ کہیں ہمارے بچے نگلیکٹ ہو رہے ہوتے ہیں. اور جب ہم اس چیز کو ریئلائز کرتے ہیں تو ہم یہ کہتے ہیں کہ ہم بچوں کے لیے ہی تو کر رہے ہیں جو کچھ کر رہے ہیں. یہ بھی ہے بالکل, لیکن حقیقت یہ کہ بچوں کو ہمارے قیمتی وقت کی سب سے زیادہ ضرورت ہے. پھر کہیں اگر وہ بچہ کوئی کمی محسوس کرتا ہے تو ہمیں افسوس تو ہوتا ہے, لیکن ہم اس کو سدھارنے کی کوشش نہیں کرتے. صحیح بالکل. اگر ہم گرینڈ پیرنٹس یعنی دادا دادی کے حوالے سے بات کریں تو ہمارے بچپن میں ہم نے جو گرینڈ پیرنٹس دیکھے تھے وہ بچوں کو سمیٹ کر انہیں کلمے سکھا رہے ہیں, انہیں دعائیں یاد کرا رہے ہیں, ان کو ایک محبت شفقت کا پورا ایک ماحول دے رہے ہیں. لیکن آج کل بچے اس لحاظ سے بھی تھوڑے سے ڈسٹرب ہیں کہ گرینڈ پیرنٹس یعنی جو دادا دادی اور نانا نانی ہیں شاید وہ بھی اپنا رول نبھانے میں بہت زیادہ کامیاب نہیں ہیں اور وہ بچوں کو ٹائم نہیں دینا چاہتے اور ان کی اپنی مصروفیات ہیں. تو اوور آل کسی ایک کو کہہ دینا میں سمجھتی ہوں مناسب نہیں ہے. لیکن آپ کا سوال دوبارہ سے میں دہرا رہی ہوں کہ تبدیلی بہت زیادہ محسوس ہو رہی ہے اور اس میں تعلیم کا معیار بہت بلند ہوا ہے. ماشاءاللہ ہر گلی کوچے میں آپ کو 10 سے زیادہ اسکول نظر آئیں گے, اور لیکن تربیت کا فقدان ہے. میں یہ سمجھتی ہوں کہ اس کی وجہ سے کمیونیکیشن گیپ بھی جو ہے وہ بڑھتا جا رہا ہے پیرنٹس کے درمیان اور بچوں کے درمیان, کیونکہ وہ ایک مصروفیات کا سلسلہ ایسا شروع ہو گیا ہے کہ نہ پیرنٹس کے پاس بچوں کے لیے ٹائم ہے نہ بچوں کے پاس پیرنٹس کے لیے ہے. بالکل ایسا ہی, اور اس کی وجہ سے جو سب سے چیز زیادہ افیکٹ ہوتی ہے وہ ہے تربیت, جس پر آپ نے ابھی نہیں. ایک اور بات جو آج کل بچوں میں گریٹ کانشیس بہت زیادہ ہے, اب وہ کسی بھی طریقے سے بات کر رہے ہوں, ان کا لب و لہجہ کچھ بھی ہو, لیکن اگر ان کے گریڈز بہت اچھے آ رہے ہیں, اے اسٹارز آ رہے ہیں, تو ہم اس چیز کو بادر ہی نہیں کرتے, ہم اس چیز پر توجہ نہیں دیتے کہ کوئی بات نہیں, بچہ بدتمیز ہے کوئی بات نہیں, اے گریڈ تو لے رہا ہے, گریڈ لے رہا ہے, حالانکہ وہ بہت زیادہ ضروری ہے. بالکل, یہ دین اور دنیا کمانے والی بات ہے. اگر ہم دنیا میں لگے رہیں گے تو دین کہیں گم ہو جائے گا. بالکل, اور اس کو ہمیں پکڑ کر رکھنا چاہیے. اچھا, تربیت کی ذمہ داری کی جب ابھی بات ہو رہی تھی تو میم نے کہا کہ یہ تربیت جو ہے وہ گھر سے بھی ہوتی ہے, پھر بچہ اسکول سے آتا ہے وہاں بھی ہوتی ہے. پھر آپ نے اساتذہ کرام کا بھی ذکر کیا کہ بچے پہلے وقتوں میں جہاں سے استاد گزرتا تھا انہیں سلام کرتے تھے اور اب ایسا نہیں ہے, تو اس کی کیا وجہ ہے؟ کیا استاد وہ رول اس طرح سے پورا نہیں کر رہا کہ بچے کے دل میں عزت پیدا نہیں ہو رہی, یا پھر کوئی اور وجہ ہے تو وہ بھی آپ کو کیا لگتا ہے ایسا کیوں ہے؟ نہیں, میرے خیال میں جیسے میں نے گھر کی بات کی پیرنٹس کی اور دادا دادی کی, جی اسی طرح سے اسکولوں میں کالجوں میں جو استاد کا کردار ہے وہ بھی بہت کمرشل ہو گیا, اور ہر وہ چیز چاہے وہ رشتہ ہو, چاہے محبت ہو, چاہے کوئی بہت بڑا عظیم کام ہو, اگر وہ کمرشل ہو جائے تو اپنی اہمیت کھو دیتا ہے. تو استاد اساتذہ کرام ہمارے وہ بھی شاید اب اتنے سنسیئر نہیں رہے, مخلص نہیں رہے, اور کہیں نہ کہیں کوئی کوتاہی ہو رہی ہے جو ہماری نئی نسل بہت تیزی سے زوال پذیر ہو رہی ہے. بالکل, یہ کہا جاتا ہے کہ اس اساتذہ اکرام کو روحانی ماں باپ کا درجہ حاصل ہے, تو یہ چیز مجھے لگتا ہے کہ اب آہستہ آہستہ ختم ہوتی جا رہی ہے اور اس پہ اب نہیں ہوتا بچوں کو بھی. اور بہت ہی اچھے پوائنٹس کی طرف میم نے بھی نشاندہی کی, اور بچوں کی تربیت کے حوالے سے بھی بات کر رہی تھی, اپنا ایک ایکسپیرینس رکھتی ہیں. اور اس حوالے سے اب ہمارے ساتھ اور بھی مہمان شامل ہیں, ان سے بھی بات کریں گے. میم انیسہ صدیقی سے میں بات کرنا چاہوں گی. آپ بھی تربیت کے حوالے سے مختلف کام کرتی رہتی ہیں معاشرے میں, پہلے تو یہ بتائیے کہ حالیہ وہ کون سے پروجیکٹس ہیں جن پر آپ کی اپ کمنگ نظر ہے, آپ کون سے پروجیکٹس پر کام کر رہی ہیں, خاص طور پر نوجوانوں کے لیے کوئی خاص ایسی چیز جو آپ ترتیب دے رہی ہوں تو وہ بتائیے ہمارے ویورز کو. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو جیمز ٹی وی کی بے حد مشکور ہوں جنہوں نے آج حیدرآباد کے مختلف طبقہ فکر کی خواتین کو یہاں اس پلیٹ فارم پہ جمع کیا, اور حضرت خدیجۃ الکبرا کے وصال کے موقع پر میں سمجھتی ہوں کہ وہ پورے مسلم امہ کے لیے ایک رول ماڈل تھیں. بے شک, اور بینگ مسلم ویمن
मैं उनको खराज तहसीन पेश करती हूँ। अब आपके सवालों की तरफ आऊँगी। हम जो तमाम ख़वातीन हैं अपने अपने कस्बे में ऐसा काम कर रही होती हैं कि दूसरों के लिए एक मिसाल बने। बेशक बेसिकली मेरा जो मकसद है वो है ख़वातीन को एम्पावर करना, बच्चियों में एजुकेशन सेक्टर को डेवलप करना, यूथ को, नौजवानों को ऐसे प्लेटफॉर्म्स फराहम करना जिनसे उनको रोज़गार के मौके फराहम। हमारी कोशिश ये होती है, जैसा कि मैं इंटरनेशनल ह्यूमन राइट्स के मुख्तलिफ इदारों को इस वक्त लीड कर रही हूँ, मोर देन 25 माशाल्लाह, और इसके अलावा उन इदारों में हमारी कोशिश ये रहती है कि हम ख़वातीन को उनके बेसिक राइट्स क्या हैं, वो ख़वातीन जो बेसिकली इंटीरियर में रहती हैं, जिनको अपने राइट्स की इंफॉर्मेशन नहीं है, जिनको अपने हुकूक की आगाही नहीं है, हमारी कोशिश होती है हम उनको आगाही दें। अच्छा, वो कौन से बेसिक राइट्स हैं, थोड़े से आप अगर शेयर करें हमारे साथ। बिल्कुल, मैं उस तरफ आऊंगी जी। पहले मैं नौजवानों की बात कर लूं। जी जी जी, जरूर जरूर। उसके बाद जो नौजवान है हमारे, हमारी कोशिश होती है, आजकल जैसे आप देख रहे हैं सोसाइटी में फ्रस्ट्रेशन हद से ज्यादा बढ़ रही है, नौजवानों में हमारी बच्चियां बच्चे, इंस्टीट्यूशंस हमारे इस वक्त सेफ नहीं है, वहां पे हमारी बच्चियां खुद को गैर महफूज महसूस करती हैं, ड्रग्स का शिकार है, फ्रस्ट्रेशन इतनी बढ़ गई है, सुसाइडल अटेम्प्ट हो रहे हैं, और कहीं ना कहीं हम सब इसके जिम्मेदार हैं, हमारी सोसाइटी इसकी जिम्मेदार है, हमारे हुक्मरान इसके जिम्मेदार हैं। तो हमारी कोशिश ये है कि एक समाजी कारकुन होने के नाते जी। हम अपने अपने कैपेसिटी में ऐसी ख़वातीन को, ऐसे नौजवानों की कैपेसिटी बिल्डिंग करें कि उनको अपने राइट्स का पता चले। अब मैं राइट्स की बात की तरफ आऊंगी कि जैसे देखें वो ख़वातीन हैं जी हमारे इंटीरियर में बैठी, जिनको शौक होता है एजुकेशन हासिल करने का, लेकिन उनको तालीम के जेवर से महरूम रखा जाता है। सही है। आप एक मर्द को पढ़ाते हो जी, एक घर को पढ़ाते हो, लेकिन एक औरत को पढ़ाते हो, पूरे माशरे को पढ़ाते हो। वाह, बेशक ऐसा ही है। तो सबसे पहले हमें ख़वातीन को बच्चियों की एजुकेशन को इंश्योर करना चाहिए। बिल्कुल ऐसा ही। उसके बाद वो ख़वातीन जो कि मैं देखती हूँ अक्सर, उनके पास हुनर की एक दौलत है, हमारा सिंध इनरिच है कल्चर। बिल्कुल बेशक ऐसा ही। वो ख़वातीन जिनके हुनर को आगे नहीं लाया जाता, हाँ। इंटरनेशनल लेवल पे मैं कोशिश करती हूँ कि उनके हुनर को उनके नाम से फरोख। बहुत, ये बहुत इम्पोर्टेंट बात है कि नाम भी आए उनका। बिल्कुल, जी, जो बिल्कुल, क्योंकि वो काम कर रही होती है लेकिन वो इदारे जो बाहर इम्पोर्ट करते हैं उसको एक्सपोर्ट करते हैं, वो अपने नाम से कर रहे होते हैं और बहुत ही कम मुआवजा उन हमारी हुनरमंद ख्वातीन को मिल रहा होता है जो कि इससे कहीं ज्यादा डिजर्व करती हैं। ये उनका एक बेसिक राइट है। बेसिक राइट, सही। दूसरी वो ख्वातीन जो चुपचाप घर में अपने बड़ों के मजालिम का शिकार होती रहती हैं, दबके सब कुछ सह रही होती हैं, उनमें हिम्मत नहीं होती कि वो अगर एजुकेशन मुझे हासिल करनी है, मुझे फला गोल को अचीव करना है, सही, तो वो किसी की मदद हासिल कर सके। सही। ऐसी ख़वातीन को सामने लेकर आना। बिल्कुल सही। ये उनके बेसिक राइट्स हैं। सही। तालीम और अपने हुनर को। सबसे बड़ा राइट आजकल मैं इस प्लेटफॉर्म से, जेम्स टीवी के प्लेटफॉर्म से, जो मेरे सुनने देखने वाले इस वक्त देख रहे हैं, मैं यहाँ से ये करूँ बात जरूर शेयर करूंगी कि आप लोग ख़वातीन को शराकत दारी में हिस्सा दें, उनको उनके प्रॉपर्टी राइट्स दें, हमारी बच्चियों को, माओं को, बहनों को उनकी जायदादों से महरूम किया जाता है, सही, उनकी हिस्सेदारियों को खत्म किया जाता है। कब तक आखिर हमारी बच्चियां ये जुल्म ये सितम बर्दाश्त करती रहेंगी? सही। तो सबसे पहले हमें उन इदारों को इतना मुस्तहकम करना पड़ेगा। असेंबली में आए दिन बिल्स दिए जाते हैं ख़वातीन के राइट्स के लिए, लेकिन वो आज तक उन पे वो इम्प्लीमेंटेशन नहीं हुआ कि हमारी बच्चियों को उनके प्रॉपर शेयर दिए जाए। सही, बिल्कुल। तो ये एक मेन राइट है जो उनको मिलना चाहिए। बेशक बेशक, बिल्कुल ऐसा ही है। बहुत बहुत शुक्रिया। बहुत अहम नुक्तों पर बात कर रही थी मैडम अनीसा सिद्दीकी साहिबा, और ख़वातीन की नुमाइंदा होते हुए उनके
خصوصی اور جو خاص رائٹس ہیں. بہت ساری خواتین ایسی ہیں ہمارے معاشرے میں جن کو اپنے بیسک رائٹس پتہ ہی نہیں ہوتے کہ دراصل ہمیں چاہیے کیا. تو بہت شکریہ میم, اور انشاءاللہ محنت تو وہ کر رہی ہوتی ہیں لیکن کسی اور کا لیبل لگ جاتا ہے اور وہ بات ہوتی رہتی ہے. اچھا, تعلیم کے میدان میں سے بھی ہمارے ساتھ بات ہو گئی, سوشل ورکنگ کے میدان سے بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں, اور کھیل کے میدان سے بھی کچھ خواتین ایسی ہیں جو اپنا لوہا منواتی ہیں اور نہ صرف اپنے شہر بلکہ ملک کا نام بھی روشن کرتی ہیں, پاکستان کو ریپرزینٹ کرتی ہیں کھیل کے میدان میں. تو آج ہمیں جوائن کیا ہے بنا سید معصوم علی نے, ان سے بات کرتے ہیں اور کھیل کے بارے میں ہم آپ سے جاننا چاہیں گے. آپ کا تعلق جو ہے وہ خاص طور پر کراٹے اور تائیکوانڈو سے ہے, اور آپ اس وقت بچوں کی تربیت بھی کر رہی ہیں اسکول میں, ایز این اسپورٹس ٹیچر آپ ان کو سکھاتی بھی ہیں. مجھے یہ بتائیے گا کہ بوائز جو ہیں ان کا رجحان تو اسپورٹس کی طرف ہوتا ہی ہے, بھائی گلی میں کرکٹ کھیل لیا, بچوں کے ساتھ باہر کھیلنے چلے گئے, تو ان کے ایک اسپورٹس مین جو اسپرٹ ہے نا وہ بچپن سے ہو جاتی ہے. ایز اے گرل میں آپ سے پہلا سوال یہ کرنا چاہوں گی کہ وہ کیا چیز تھی جس نے آپ کو انسپائر کیا اس فیلڈ میں آنے کے لیے, اور پھر جو میرا اگلا سوال ہوگا وہ میں اس کے بعد کروں گی. سب سے پہلے تو یہ بتائیے. سب سے پہلے مجھے اتنی گیم کی نہیں تھی, جیسے میں نہیں کرنا چاہتی, تھوڑی مدر میری اسٹرکٹلی میرے ساتھ وہ کہتی تھی لڑکی ہے تو زیادہ باہر نہیں ہونا چاہیے, مطلب وہ نہ ہمیں باہر پرمیشن تھی کھیلنے کی, لیکن میرے فادر انہوں نے مجھے بہت سپورٹ کیا. اچھا, آپ کے گھر میں سے کسی کا تعلق ہے؟ نہیں, کسی کا بھی نہیں ہے. اچھا اچھا, زبردست. تو فرسٹ لڑکی تھی جو میں اپنے خاندان سے گئی, اس میں بھی کافی مجھے کہا گیا کہ ابھی چھوٹی ہے نہیں جانے دو اس کو, لیکن میرے فادر نے مجھے ہر اسٹیپ پہ بہت سپورٹ کی, وہی لے کے گئے وہی لے کے گئے انہوں نے مجھے کہا کہ میں آپ کے ساتھ ہوں. پھر اس کے بعد تھوڑا سا بھائیوں کی طرف سے ایشو آیا, لیکن بعد میں جب انہوں نے میری سکسیسز دیکھی تو وہ بھی اس طرح سے میرے ساتھ شامل ہو گئے. جی, یہی بات بہت امپورٹنٹ ہے ناظرین, کہ لڑکیوں کو خاص طور پر اگر ضرورت ہوتی ہے نا ارلی ایج میں تو وہ سپورٹ کی ہوتی ہے جو ان کے والدین کی طرف سے انہیں ملتی ہے, اور والد کا جب ساتھ ہو, سپورٹ ہو, تو پھر ہر لڑکی کامیاب ہو جاتی ہے, اور ہمارے سامنے ایگزامپل بھی موجود ہے. اچھا, آپ مختلف کھیل کھیلتی ہیں, آپ کا کیا کون سا کھیل ہے جو آپ کھیل رہی ہیں, اور اسکول میں خاص طور پر بچوں کو کون سے گیمز ہیں جن کی آپ ٹریننگ دیتی ہیں؟ اسکول میں سب گیمز کروانے پڑتے ہیں, مطلب اوور آل گیم ہوتا ہے. تائیکانڈو کے علاوہ میں نے تائیکانڈو وہاں پہ میں نے خود پرسنلی شروع کروایا تھا, تو اس کے بعد پھر آہستہ آہستہ پھر دوسرے گیمز بھی میں نے اسٹارٹ کروانے شروع کیے, لیکن ہر گیم کے لیے ایک میرا جو ادارہ ہے وہ اس طرح سے ہے کہ وہ ایک دم سے پرمیشن نہیں دیتے, مطلب پہلے بات کرنی پڑتی ہے. کاؤنٹی میں نے اسپورٹس سے سارے اسپورٹس کروائے, تائیکانڈو کے علاوہ باسکٹ بال, نیٹ بال, ٹیبل ٹینس, بیڈمنٹن, لیکن جب میں نے آرمی پبلک جوائن کیا تو وہاں پر ہر چیز کی وہ کہتے تھے شیورٹی چاہیے, مطلب وہ اس طرح سے مجھے ایک دم الاؤ نہیں کرتے. ان کے اپنے ہی گیمز ہوتے ہیں, جیسے وہ سوئمنگ کروانا چاہتے ہیں, اسکواش کروا لیا, اس طرح کے وہ گیمز کرواتے تھے, لیکن تائیکانڈو مجھے وہاں پر بھی ان سے بات کرنی پڑی, پھر انہوں نے اس کو ایک ہیڈ کوارٹر سے مجھے پرمیشن ملی, اس کے لیے میں نے کافی اسٹرگل کی ہے کیونکہ وہاں پرمیشن نہیں دے رہے تھے سوائے میری سیکشن ہیڈ کے. صحیح ہے, زبردست. اچھا, ایک سوال ہے آپ سے جو میں خاص طور پر کرنا چاہوں گی, جس میں میرے خیال ہے اکثر لوگ ہی کنفیوز رہتے ہیں, اور وہ یہ ہے کہ ایک تو ہے کراٹے, ٹھیک ہے, دوسرا آ جاتا ہے تائیکانڈو, اور پھر ہے ایک جوڈو. ہم جب یہ کھیل دیکھتے ہیں تو ہمیں بظاہر ایک جیسے ہی لگ رہے ہوتے ہیں, سب میں ککس چل رہی ہیں یا پھر پنچز چل رہے ہیں, تو میں آپ سے یہ پوچھنا چاہوں گی کہ ان تینوں کھیلوں میں کیا فرق ہے, ایک ایک کر کے ہمیں بتائیں. میم, یہ سب مارشل آرٹس کی اقسام ہیں, اور جوڈو اس طرح سے ہے بغیر کسی اس کے کک اور پنچ کے کھیلا جاتا ہے, مطلب بیٹ کرنا ہوتا ہے ایک دوسرے کو, جو پہلے داؤ جس کا چل جائے بس. اچھا, یہ جوڈو ہے, اور تائیکانڈو میں صرف ککس کی جاتی ہیں, اور کراٹے میں پنچ اور کک دونوں کیے جاتے ہیں. اچھا, اس کے علاوہ دوسرے بھی گیمز ہیں, شاولین ہو گیا, کنگ فو, یہ سب چیزیں مارشل آرٹس کا حصہ ہیں. اچھا اچھا, صحیح ہے. اور ان کی خاص طور پر ٹریننگز ہوتی ہوں گی جس میں آپ کو اپنے بازو, ان کے سٹائلز الگ الگ ہیں لیکن ان کی بیسک ٹریننگ اور سب کچھ سیم ہوتا ہے. صحیح ہے, بہت شکریہ. آپ بہت انفارمیٹیو گفتگو رہے گی آپ کے ساتھ, اور آگے بھی کچھ سوالات ہم شامل کرتے رہیں گے.
और ये सिलसिला यूँ ही जारी और सारी रहेगा। हमारे साथ मुख्तलिफ मेहमान ग्रामी यहाँ पर मौजूद हैं। नाज़रीन कराम, आप भी हमारे साथ शामिल हो सकते हैं और हमारे व्हाट्सएप नंबर है 03133161636 पर। आज तो रौनक है सेट पर, मुख्तलिफ फील्ड से ख़वातीन हमारे साथ मौजूद हैं। किसी भी फील्ड के बारे में कोई भी सवाल आपके जहन में आता है तो आप हमसे ज़रूर कीजिए। और यहाँ हम लेंगे एक मुख्तसर सा वक्फा, वक्फे के बाद हाजिर होते हैं। देखते रहिए सहर नशरियात मतलाए फज्र। इस रमजान मुबारक में अगर हो रही है आपकी बिस्मिल्लाह या आमीन या हो रही है आपकी रोजा कुशाई, तो भेजें हमें अपनी तस्वीर स्क्रीन पर दिए गए व्हाट्सएप के नंबर पर और बन जाए हिस्सा हमारे खबरनामे का, जिसका नाम है खैर खबर। देखना ना भूलें सार नशरियात मतलाए फज्र में सिर्फ जैम्स टीवी पर। سلام هي حتى مطلع الفجر. رمضان المبارک کی پرکیف ساعتوں میں میں محمد عمر لا رہا ہوں 15 سے 25 سال کے نوجوانوں کے لیے تقریری مقابلہ علامہ البیان سحر نشریات مطلع الفجر میں دیکھنا نہ بھولیں صرف جیمز ٹی وی پر۔ سلام هي حتى مطلع الفجر. سحر نشریات کا آغاز کرتے ہیں مصطفیٰ کا کبھی تھا نہ ہے روح پر آپ جو کرم کر دیں آپ جو کرم टाली है मुश्किलें क्या क्या और ये दाल दाल के मानिन बनाया। दाल से मुराद अरब के लोग उस दौर में हमें भी हो एक जाम गुनाहगार को बस आप तेरा बंदा नस्बत तेरे हबीब से है ये वो सिफात है। चमन के फूल खुद आगे बढ़े कदम लेने चहक कुठे जो हजारों में पर बराबरी की बात आती है तो बराबरी की बात जहाँ अगर सब एक उसमें तो फिर उनको सबको मौके यकसा मिले। तो उसमें मुसलमानों के 14 शहीद हैं और कुफार जो है वो 17 कैदी बना के। अल्लाह ताला ने दरअसल उस्ताद को एक तरह से समझ लें इस प्रोफेशन को प्रोफेटिक प्रोफेशन है ना। जैसे उसमें पता है कि हेपेटाइटिस सी का वायरस आरएनए वायरस है और उसकी हम वैक्सीन नहीं बना पाए तो हमने दस्तखान लगाया अल्हम्दुलिल्लाह आज मेरी तंजीम को बहुत चलो।
और इन तमाम प्रोग्राम्स के साथ जेम्स टीवी की बराह रास्त सहर नशरियात मतलई फजर की डायरेक्टर मुनीरा खान अपने तमाम नाजरीन को खुश आमदीद कहती हूँ। सहर नशरियात मतलई फजर में हमारे साथ रहिएगा और अपनी कीमती आरा से हमें जरूर आगाह कीजिएगा। سلام هي حتى مطلع الفجر رمضان المبارک کی پرکیف ساعتوں میں میں محمد عمر لا رہا ہوں 15 سے 25 سال کے نوجوانوں کے لیے تقریری مقابلہ علامہ البیان سحر نشریات مطلع الفجر میں دیکھنا نہ بھولیں صرف جیمز ٹی وی پر मुबारक में अगर हो रही है आपकी बिस्मिल्लाह या आमीन या हो रही है आपकी रोजा कुशाई तो भेजें हमें अपनी तस्वीर स्क्रीन पर दिए गए व्हाट्सएप के नंबर पर और बन जाएं हिस्सा हमारे खबरनामे का जिसका नाम है खैर खबर। देखना ना भूलें सार नशरियात मतलई फजर में सिर्फ जैम्स टीवी पर। سلام هي حتى مطلع الفجر جیمز ٹی وی کی براہ راست سحر نشریات مطلع الفجر میں دیکھیے نوجوانوں کی ذہنی آزمائش کے لیے قرآنی قوانین اور تعلیمات پر مشتمل روح قرآن کوئز شو عبدالغنی انصاری کے ساتھ۔ سلام هي حتى مطلع الفجر رمضان المبارک کی پرکیف ساعتوں میں میں محمد عمر لا رہا ہوں 15 سے 25 سال کے نوجوانوں کے لیے تقریری مقابلہ علامہ البیان سحر نشریات مطلع الفجر میں دیکھنا نہ بھولیں صرف جیمز ٹی وی پر۔ سلام هي حتى مطلع ناظرین وقفے کے بعد حاضر خدمت ہیں اور جیسا کہ وقفے پہ جانے سے پہلے معصومہ زہرا نے آپ کو بتایا تھا کہ آپ ہمیں جوائن کر سکتے ہیں لائیو کال اور لائیو میسیجز کے تھرو بھی اور ہمارا واٹس ایپ نمبر ہے 03133161636
और इस वक्त हमें बहुत सारे लोगों ने यूट्यूब चैनल पे ज्वाइन किया है। मैं कुछ कमेंट्स को शामिल करती चलूं कि ऐश राजपूत कहते हैं कि माशाल्लाह सुभान अल्लाह। आसिफ इकबाल साहब कहते हैं माशाल्लाह बहुत आला ट्रांसमिशन पेश करते हैं, जेम्स टीवी का शुक्रिया, अल्लाह ताला जेम्स टीवी की पूरी टीम के हौसले मजीद बुलंद फरमाए, आमीन। बहुत शुक्रिया आपके हौसला अफजाई का और आपकी तारीफ का। कुरतुलैन मकसूद हमारे साथ मौजूद हैं, नदीम खावर साहब, उज़्मा सुहेल साहिबा, शफक साहिबा, मारुख इमाम, ये सब माशाल्लाह और सुभानअल्लाह कहती हैं। सलमान राजपूत, सुभानअल्लाह बहुत खूबसूरत आवाज़, वन ऑफ द बेस्ट ट्रांसमिशन, मैनी कॉन्ग्रेचुलेशन टू जेम्स टीवी, थैंक यू सो मच। और अब्दुल बासित राजपूत कहते हैं कि वेरी वेरी नाइस वॉइस माहम आयशा माशाल्लाह। बहुत शुक्रिया आपकी हौसला अफजाई का और आपकी आपकी समझ लें कि लाइव ट्रांसमिशन में शिरकत का बहुत शुक्रिया। इसी तसलसल के साथ इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं सैयदा मारिया फहद साहिबा, आइए इनकी मौजूदगी का फ़ायदा उठाते हैं और इनसे कुछ बात करते हैं। मैम, मैं आपसे ये पूछना चाहूँगी कि कोविड के दिनों में ख़ास आपको ऐसी कौन सी मुश्किलात का सामना करना पड़ा कि क्योंकि आप शोबाए तदरीस से भी ताल्लुक़ रखती हैं तो बच्चे भी होते हैं, टीचर्स भी होते हैं, तो ऐसे क्या, क्योंकि हम ये कहते हैं कि कोविड एक ड्रास्टिक चेंज लेकर आया है, तो आप क्या समझती हैं कौन से ऐसे चेंजेस थे जो अभी तक भी स्टूडेंट्स में और टीचर्स में मौजूद हैं जिनसे वो बाहर निकल के नहीं आ पा रहे? एग्जैक्टली, लेट मी क्लियर कि जितने ड्रास्टिक चेंजेस हैं दे आर स्टिल देयर ओवर द माइंड ऑफ टीचर्स एंड द स्टूडेंट्स एज वेल। तो इतना बैड जो इम्पैक्ट उसका आया है स्टडीज़ के हवाले से अगर हम बात करें, एकेडमिक्स में बहुत ज़्यादा हमारा जो ये था कि ड्रॉबैक था, बिल्कुल बहुत ज़्यादा। हम जिस तरह बीइंग एन एजुकेशनिस्ट, इफ आई टॉक अबाउट माई सेल्फ, सो पेरेंट्स को कन्विंस करने में इतना टाइम लग गया, तो आप बच्चों का सोचिए। हाँ, जब तक आप पेरेंट्स को कन्विंस नहीं करेंगे तो बच्चे किस तरह से, हम उनको किस तरह मोटिवेट कर सकते हैं? दे वर नॉट लिसनिंग, दे वर नॉट कमिंग ओवर द ऑनलाइन क्लासेस, दे वर नॉट ट्राइंग टू अंडरस्टैंड द थिंग्स, और चीज़ें इतनी ज़्यादा मुश्किल हो गई थी। अच्छा, वो हमारा एक ऐसा फेज था जिसमें हम डुअल कैरेक्टर के साथ जी रहे थे, होगा नहीं होगा, मतलब we can do this or we cannot do this, exactly, तो वो exactly. वाली situation but we were just trying to do, we were just trying trying our level best, yes, to do, exactly. and we were obviously depending on Allah tabaraka taala what Be happens sure. ahead ke aage hum kya kar sakenge aur kya hoga, but alhamdulillah ke us phase mein bhi humne aur hamari team ne milke, aur na sirf main apne school ki baat karungi ya apni teachers ki baat karungi, main tamam hi Hyderabad ki jitne idare hain aur throughout jitne bhi institutes hain all over the world or the country, to aap ye dekhiye ke हर इदारे ने अपनी तरफ से जो सजेशंस फॉरवर्ड की, जो उन्होंने कुछ मेथडोलॉजीज फॉरवर्ड की, उसके ऊपर हमने इम्प्लीमेंट किया, अपने कुछ आइडियाज लगाए, और अल्हम्दुलिल्लाह उस फेस में भी हमने एग्जामिनेशंस कंडक्ट किए, एनालिसिस, असेसमेंट्स, ये सारी चीजें ऑनलाइन की, और कोशिश की कि बच्चा हमारा बिल्कुल ब्लैंक ना हो जाए। ऑब्वियसली वो एक बैड इम्पैक्ट था, एक ड्रास्टिक इफेक्ट था उनके माइंड पर, क्योंकि बिकॉज वो सारी चीज़ें ऐसी हो गई थी कि पूरी जिंदगी, पूरी लाइफ, दिन का एक एक लम्हा बच्चों का सिर्फ मोबाइल पे ही था। हाँ, तो मोबाइल ऑब्वियसली कोई अच्छी चीज़ भी है और उसमें सारी बुरी चीज़ें भी होती हैं, तो इट डिपेंड्स ऑन द पेरेंट्स की क्या क्या होता है क्या नहीं होता, उनको उस तरफ से लेके आना, स्पोर्ट्स गेम्स जो भी मोबाइल के गेम्स थे उस तरफ से एजुकेशन की तरफ मोल्ड करना, दैट वाज रियली सच अ हार्ड टास्क फॉर अस, और ये अल्हम्दुलिल्लाह हमने पॉजिटिव मोटिवेशन के साथ उस फेस में भी हमने अपने आप को आगे बढ़ाया, अपने बच्चों को आगे बढ़ाया। ऑब्वियसली कि गवर्नमेंट की अनाउंसमेंट्स होती रहेंगी, बच्चे प्रमोट कर दिए जाएंगे, बट हमने जो उनका एनालिसिस किया, जो हमारी एवेल्यूएशन थी, ऑब्वियसली हमने उसका मार्कअप उसी तरह से रखा कि एटलीस्ट बच्चे की मेंटालिटी, उसके लर्निंग लेवल को देखते हुए हमने उसे आगे बढ़ाया, और यही रीज़न है कि अल्हम्दुलिल्लाह अभी इस ईयर में भी, इस एकेडमिक ईयर में भी हम सक्सेसफुली आगे बढ़ पा रहे हैं, माशाल्लाह। और मैं एक और बात कहूँगी यहाँ पर नाज़रीन के, जिस तरह मैम ने अभी कहा कि पॉजिटिव
रहते हुए हम आगे बढ़ते रहे. पॉजिटिविटी बहुत ज्यादा इम्पोर्टेंट है. आप कहीं भी किसी भी हाल में ऑप्टिमिज्म इज मस्ट. वेरी गुड. आप कभी आप ये देखिए ना, आप नेगेटिव वाइब्स जब तक आप अपने अंदर रखेंगे यू विल स्प्रेड द सेम इन द सोसाइटी. तो हमें अपने अंदर से वो चीज निकालनी पड़ेगी, उस स्प्रिट को खुद से जगाना पड़ेगा. एज अ टीचर जब आप खुद पॉजिटिव नहीं है तो बिकॉज यू आर नॉट जस्ट एजुकेटिंग वन किड और 100 किड्स और 200, यू आर एजुकेशनिंग, यू आर गिविंग देम एजुकेशन एज over the parameter of the country that you are making them a nation. Exactly. और वो सबसे बड़ा एक हमारे लिए टारगेट था. और अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह पाक हमें उस वबा से महफूज फरमाए और आगे आने वाले वक्तों में भी हमारे लिए आसानी करे. आमीन. इसके अंदर एक एलिमेंट बड़ा अहम था, वो था एडेप्टेबिलिटी. मतलब चेंज को कैसे अडेप्ट करते हैं. तो जितनी जल्दी आप कर लेते हैं उतना जल्दी आप आगे बढ़ जाते हैं. नेगेटिव एवोल्यूशन बहुत ज्यादा था ना उस वक्त. तो वो एडेप्टेबिलिटी व्हाट यू are adapting, you will move forward for that. तो ये basically सबके लिए ही था कि parents हो गए, आपके students हो गए, teachers हो गए, exactly, all and all. बहुत ही खूबसूरत बात है. और यही चीज है कि इंसान जो है ना वो है ही फ्लेक्सिबिलिटी. उसके अंदर अल्लाह ताला ने इस तरह की रखी है कि हर तरह के चेंज को वो एक्सेप्ट कर लेता है. थोड़ी सी मुश्किल जरूर होती है लेकिन हालात को समझते हुए मूव ऑन करना ही हमारा खासा है क्योंकि हम अशरफुल मखलूकात हैं. बिल्कुल बेशक यही करना है. वी हैव टू मूव ऑन. एग्जैक्टली. वो कहते हैं ना जब रुक जाते हैं तो मौत हो जाती है, चलते रहना है तो उसी का नाम जिंदगी है. और नाज़रीन बातों का सिलसिला बहुत ही खूबसूरत एक माहौल है और ये जारी भी रहेगा. और हमारे दरमियान मौजूद हैं एक कमसिन सना खां अलीज़ा. अलीज़ा से हम नात सुनेंगे. बहुत ही प्यारी आवाज़ है, खूबसूरत अंदाज में सना खान रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम करती हैं. तो अलीज़ा आज आप हमें कौन सी नात सुना रही हैं? बुला लो फिर मुझे शायर. ठीक है, बहुत ही खूबसूरत कलाम है. आइए अलीज़ा की आवाज में सुनते हैं. बुला लो फिर, बुला लो फिर मुझे शाइबे हैं रोबर मदीने में. बुला लो फिर मुझे शाइबे हैं रोबर मदीने में. मैं फिर रोती हुई आऊं तेरे दर पर मदीने में. बुला लो जी शाइबे हैं रोबर मदीने में. मैं पहुंचूं कोई जाना में गिरे बचा के सीना चा. मैं पहुंचूं कोई मुझको शौक तड़ पाकर मदीने में. बुला लो फिर मुझे शाइबे हैं रोबर मदीने में. मदीने जाने वालों जा मदीने में. बुला लो फिर मुझे शाइबे हैं रोबर मदीने में.
سبحان اللہ ماشاء اللہ سلامی شوق کے گھنا حاجیوں میرا بھی رو رو کر سلامی شوق کے گھنا حاجیوں میرا بھی رو رو کر نظر جب روزے انور مدینے میں بلا لو پھر مجھے شائب ہے روبر مدینے میں میرا غم بھی تو دیکھو میرا غم بھی تو دیکھو میں پڑی ہوں دور تیبہ سے سکون پائے گا بس میرا دل مسجد مدینے میں بلا لو ہم غریبوں کو بلا لو یا رسول اللہ بلا لو ہم غریبوں کو بلا لو یا رسول اللہ جو تیری دید ہو جائے تو میری عید ہو جائے جو تیری دید ہو جائے تو میری عید ہو جائے غم اپنا دے مجھے کر مدینے میں بلا لو پھر مجھے شائب ہے روبر مدینے میں سبحان اللہ ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت کلام خوبصورت انداز میں پیش کر رہی تھیں ننی ثنا خان علیزہ اور اللہ آپ کے پڑھنے میں اور برکت عطا کرے آپ سیکھتی رہیں اور ثنا خانیہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کرتی رہیں ناظرین کرام جیسا کہ اگر آپ ہمارے ریگولر ویور ہیں تو آپ جانتے ہی ہوں گے کہ ہر نشریات میں ہر پروگرام میں ہم آپ سے کرتے ہیں ایک سوال اور اس سوال کا صحیح جواب جو بھی ہمیں سب سے پہلے دیتا ہے وہ حاصل کرتا ہے ایک انعام موبائل بیلنس کی صورت میں تو آج منیرہ ہمیں بتائیں گی کہ وہ سوال کون سا ہے جو ہم پوچھیں گے اپنے ویور سے جی تو سوال یہ ہے کہ جس وقت حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہ نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو شادی کا پیغام بھجوایا تھا اس وقت آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہ کی عمر کیا تھی تو یہ سوال ہے اس کا جواب آپ ہمیں لائیو کامنٹ کے ذریعے بھی دے سکتے ہیں یوٹیوب چینل پہ اور واٹس ایپ کے نمبر 03133161636 پر بھی آپ ہمیں جواب اس کا دے سکتے ہیں بالکل اور اسی کے ساتھ ناظرین ہمارا ایک پروگرام فی شہر رمضان جس میں ہمارے رمضان المبارک میں رونما ہونے والے تاریخی واقعات کو بیان کرتی ہیں عائشہ زاہد بڑھتے ہیں اس پروگرام کی جانب بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ناظرین ماہ مقدس میں رونما ہونے والے کچھ اہم اور تاریخی واقعات کے ساتھ میں آپ کی میزبان عائشہ زاہد آپ سب کو خوش آمدید کہتی ہوں ناظرین آج ہم جانیں گے 9 اور 10 رمضان المبارک کو رونما ہونے والے کچھ اہم اور تاریخی واقعات لیکن اس سے پہلے بڑھتے ہیں 9 رمضان المبارک کی جانب
नाजरीन, 9 रमज़ानुल मुबारक सन 297 हिजरी कमरी को तीसरी सदी हिजरी के एक शायर, अदीब, मुहद्दिस और फ़कीह मोहम्मद बिन दाऊद ज़ाहिरी का 42 साल की उम्र में इंतकाल हुआ। नाजरीन, दाऊद ज़ाहिरी शेर, अदब, हदीस और फ़िका में उस्ताद की हैसियत रखते थे। उन्होंने अदब के मौजू पर मुतअद्दिद किताबें तहरीर की। इसके अलावा 9 रमज़ानुल मुबारक सन 853 हिजरी कमरी को मुमताज़ माहिर फलकियात अलक बेग को कत्ल कर दिया गया। वो 16 साल की उम्र में तैमूर के जानशीन मुकर्रर हुए। नाज़रीन, अलक बेग को मुल्क की सरहदों की तौसी में कोई दिलचस्पी नहीं थी। वो ज़्यादातर तहकीक व मुताला में मशगूल रहते थे। उन्होंने एक मदरसा कायम किया जिसमें दीगर मौजूआत के अलावा इल्म नुजूम ख़ास तौर पर पढ़ाया जाता था। अलक बेग की दीगर काविशों में सन 828 हिजरी कमरी में समरकंद में कायम की गई एक 3 मंजिला रसदगाह है। काबिले ज़िक्र बात यह है कि शमसी निज़ाम के कुछ सैयारों के बारे में अलक बेग की तहकीकात के नतायज आज की तहकीकात से ज़्यादा मुख्तलिफ नहीं हैं। नाजरीन, इसके अलावा 9 रमज़ानुल मुबारक सन 1325 हिजरी कमरी को आयतुल्ला शेख मोहम्मद बहारी हमदानी का इंतकाल हुआ। वो 13वीं सदी और 14वीं सदी हिजरी कमरी के ईरान के मशहूर आरिफ और बुज़ुर्ग आलिम दीन हैं, जो अपनी परहेज़गारी, नेक अमल और इल्मी कमालात की वजह से मशहूर हैं। उन्होंने अपनी इब्तदाई तालीम मुकम्मल करके इराक के शहर नजफ में वाक़ आला दीनी दर्जगाह में दाखला लिया और तालीम की तकमील के बाद तदरीस में मसरूफ़ हो गए। नाजरीन, आयतुल्ला बिहारी हमदानी की तसनीफ़ात का मजमूआ तस्किरतुल मुत्तकीन के नाम से शाया हुआ है। नाजरीन, ये थे 9 रमज़ानुल मुबारक के कुछ अहम और तारीखी वाक़यात। अब मैं आपको बताऊंगी 10 रमज़ानुल मुबारक को रूनुमा होने वाले कुछ अहम और तारीखी वाक़यात। नाजरीन, उम्मुल मोमिनीन हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा बिन्त खुवैल्द बिन असद बिन अब्दुल अज़ीज़ी पैगम्बर इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वाले वसल्लम की पहली बीवी थी। आप अरब की नामदार, असील, बाइज़्ज़त और नहायत बाफजीलत खातून थीं। आपकी पैदाइश मक्का मुअज़्ज़मा में हुई। हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा शौहर की नस्बत वफा व मोहब्बत में बेनज़ीर थीं। उस ज़माने में ताहिरा और सैयदतुन निसा कुरैश के नाम से याद की जाती थी। हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा पैगम्बर इस्लाम से पहले हंद बिन बनास तमीमी मारूफ बा अबू हाला और उसके बाद अतीक बिन आबिद मखज़ूमी के निकाह में रहीं और आपकी इन दोनों से औलादें थीं। दूसरे शौहर के इंतकाल के बाद हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने अपनी अक्लमंदी से तिजारत को काफ़ी फ़रोग दिया और अरब की सरमायादार खातून बनकर उभरी। आप अपने तिजारती काफ़िले शाम वगैरह भेजा करती थीं। पैगंबर इस्लाम ने अपने चचा हज़रत अबू तालिब के कहने पर हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की तिजारत में शिरकत की और इसी दौरान उनके दिल में आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वाले वसल्लम के नस्बत मोहब्बत पैदा हुई और आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने अपने निकाह का पैगाम आप सल्लल्लाहु अलैहि वाले वसल्लम के पास भेजा। नाजरीन, हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा वो पहली खातून थीं जिन्होंने इस्लाम कबूल किया और इस राह में कुरैश के जुल्म को तहम्मुल और बुर्दबारी के साथ बर्दाश्त किया। जब तक आप ज़िंदा रहीं, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वाले वसल्लम के दिल का सुकून और मददगार रहीं और शआब अबी तालिब में जिलावतनी के शदीद तरीन दौर में आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वाले वसल्लम का साथ ना छोड़ा। आखिरकार मोहब्बत और वफा की पैकर हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा 25 साल हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वाले वसल्लम और इस्लाम की खिदमत में रहकर शआब अबी तालिब में कुरैश के महासरे से निकलकर 10 रमज़ानुल मुबारक को मक्का मुअज़्ज़मा में इंतकाल फरमा गईं। इसके अलावा नाज़रीन, 10 रमज़ानुल मुबारक सन 485 हिजरी कमरी में सिलसिला सलजूकी के मारूफ वज़ीर और मशहूर ज़माना किताब सियासतनामा के मुसन्निफ ख्वाजा निज़ामुल मुल्क का इंतकाल हुआ। वो सन 410 सन हिजरी कमरी में ईरान के मशहूर शहर तूस में पैदा हुए और 40 साल तक सलजूकी दरबार से वाबस्ता रहे।
ख्वाजा निज़ाम उल्मुल्क ने इस मुद्दत में बगदाद के मदरसा निज़ामिया की तर्ज पर मदारिस कायम किए, जिनमें तकरीबन 6,000 तुलबा फ़िक़ा और तफसीर क़ुरान और इस ज़माने में राइज दीगर उलूम की तालीम में मसरूफ़ थे। नाज़रीन, निज़ामुल मुल्क की अहम तरीन किताब सियासतनामा या सैरुल मुलूक है, जो तारीख़ी मौजूआत पर 51 अबवाब पर मुश्तमिल है। नाज़रीन, ये थे 9 और 10 रमज़ानुल मुबारक में रूनुमा होने वाले कुछ अहम और तारीख़ी वाक़यात। इस सिलसिले को यूं ही जारी रखेंगे। आपसे फिर मुलाकात होगी कल 11 रमज़ानुल मुबारक के अहम और तारीख़ी वाक़यात के साथ। तब तक अपनी मेज़बान को दीजिए इजाज़त, अल्लाह ने के बाद। नाज़रीन कराम, वक्फ़े के बाद हाजिर ख़िदमत हैं। आप मुलाहिज़ा कर रहे थे प्रोग्राम फ़ी शहर रमज़ान, और रमज़ान की सातों में आज तारीख है 10 रमज़ानुल मुबारक, जो कि मंसूब है जनाब हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के विसाल से। और नाज़रीन, इस शख्सियत की क्या बात की जाए, हमारे लिए एक रोल मॉडल हैं। आप एक बेटी हैं, आप एक बीवी हैं, आप एक बेहतरीन माँ हैं, और ख़ास तौर पर तमाम उम्मत मुस्लिमा की ख़वातीन के लिए अगर मैं कहूँ कि एक रोल मॉडल पर्सनालिटी हैं तो बेशक ये गलत नहीं होगा। और हमारे साथ जो मेहमान गिरामी मौजूद हैं उनसे भी मैं बात करना चाहूँगी। मैम आबिदा कदीर हमारे साथ मौजूद हैं। मैम, मैं आपसे ख़ास तौर पर बीबी का जिक्र हुआ है तो मैं आपसे सवाल ये करना चाहूँगी कि तरबियत का मामला ख़ास तौर पर, पहले भी आपसे तरबियत पर ही बात हो रही थी, लेकिन अब मैं स्पेसिफिकली लड़कियों की तरबियत के बारे में बात करना चाह रही हूँ। वो क्या ऐसे एलिमेंट्स हैं, वो क्या ऐसी ज़रूरियात हैं जो ख़ास तौर पर एक माँ को जिसका ख्याल रखना चाहिए अपनी बेटी की तरबियत के हवाले से, क्योंकि मुआशरा एक परवान चढ़ता है जब एक औरत अपने बच्चे की सही तरबियत करती है। तो इस हवाले से आप क्या कहना चाहेंगे? जी बिल्कुल, आप सही कह रही हैं। मैं एक हदीस मुबारक कोट करना चाहूँगी कि माँ की गोद बच्चे की पहली तरबियत का है। तो जब हम इस हदीस को पढ़ते हैं तो ये बात तो क्लियर हो जाती है कि जब बच्चा माँ की गोद में आया है तो यकीनन वो तरबियत के मराहिल में दाखिल हो गया है। अब ये माँ की जिम्मेदारी है कि वो किस तरह उसको परवान चढ़ाती है। बीबी फातिमा रज़ियल्लाह के हवाले से मैं ये बात कहूँगी कि तमाम मुसलमान ख़वातीन और तमाम नॉन मुस्लिम ख़वातीन हर एक के लिए वो रोल मॉडल हैं, और उसकी वजह यह है कि आपने अपनी बेहतरीन तरबियत से ऐसे दो किरदार माशरे के सामने आए, हज़रत इमाम हसन और इमाम हुसैन, जो आज तक और रोज़े क़यामत तक हमें याद रहेंगे। तो हकीकत में माँ की गोद, जब हम बहुत मज़े से ख़वातीन ये बात कहती हैं कि माँ की पैरों तले जन्नत है जी। तो वो कभी एक लम्हे के लिए सोचती नहीं कि क्या हम डिजर्व कर रहे हैं कि हमारे पैरों के नीचे वाकई जन्नत है जी। क्या हर माँ वो अपना रोल अदा कर रही है जिसके सिले में उसकी औलाद को जन्नत नसीब हो उसकी खिदमत करने के हवाले से। अब मसला ये है कि हमारे यहाँ ख़वातीन थोड़ा सा जो है वो बच्चियों पर चेक एंड बैलेंस कम कर रही हैं। शायद उन्हें ऐसा लग रहा है कि जो लिबर्टी, जो आज़ादी उन्हें नहीं मिल सकी वो अपनी बच्चियों को उससे महरूम ना करें। लेकिन लिमिट्स हर चीज़ में होते हैं, और हमारा मज़हब तो इतना खूबसूरत मज़हब है जहाँ मुस्कुराकर देखना भी नेकी है, रास्ते से कांटा हटा देना भी नेकी है। तो नेकी का जो सिलसिला है वो जारी और सारी रहता है। तो हमें ये सोचना चाहिए कि इस माशरे में, इस्लामी माशरे में, अगर हम अपनी बेटियों को इन तमाम चीज़ों से आगाह नहीं करेंगे तो आगे चलकर हो सकता है कि हमारे लिए कोई लम्हा फिक्रिया सामने आ जाए। सही। बेटियों के हवाले से मैं खुद, माशाल्लाह 4 बेटियां हैं मेरी, तो मैं ये समझती हूँ कि बेटियों की तरबियत एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी है पूरे माशरे के लिए जी। मैं कोट करना चाहूँगी, नेपोलियन का एक कॉल था कि तुम मुझे पढ़ी लिखी माएँ दो
मैं तुम्हें एक शानदार कौम दूंगा। बिल्कुल ऐसा ही। तो इस हवाले से अगर हम बच्चियों की तालीम का ख्याल कर रहे हैं उन्हें आगे बढ़ने के लिए, तो उनकी तरबियत पर भी ध्यान देना होगा। बिल्कुल बिल्कुल, बिल्कुल। कोई ममानियत नहीं है किसी भी चीज के लिए इस्लाम में, कोई रोक टोक नहीं है, लेकिन जो पर्दा हिजाब या जो लिमिट्स मुकर्रर की गई हैं उनकी पाबंदी करें। जंगे कादसिया मुझे याद आती है, जब हजरत बीबी सफिया जो हमारे प्यारे नबी की फूफी थी, जी जी, उन्होंने बकायदा घोड़े पर बैठकर जंग में हिस्सा लिया था। बिल्कुल सही। तो जब वो उस दौर में जंग लड़ सकती हैं, तो आज की खवातीन जहाज क्यों नहीं चला सकती? बिल्कुल, हर मैदान में आगे हो सकती हैं, हर मैदान। लेकिन अपने आप को एक लड़की की तरह फील करें, बिल्कुल लिमिट्स को क्रॉस नहीं करें और हर चीज में हिस्सा लें, और माशाल्लाह ले भी रही हैं। बहुत सारी बच्चियां मैं देख रही हूँ कि वो बहुत अपने अपना ख्याल करते हुए बहुत कुछ कर रही हैं और जमाने से खुद को मनवा भी रही हैं। लेकिन अभी थोड़ा सा जो फर्क आया है वो न्यू जनरेशन, स्पेशली सिक्स ग्रेड में जो बच्चियां हैं वहां से लेकर इंटर तक, फर्स्ट ईयर इंटर तक, जी, ये कुछ साल ऐसे हैं जहाँ पर शायद बच्चियां जो है वो जवान हो रही होती हैं और उनकी माएँ उन्हें देखकर खुश भी हो रही होती हैं कि हमारी बच्चियां बड़ी हो रही हैं, लेकिन वो थोड़ा सा नज़रअंदाज कर रही हैं उनकी कुछ बातों को जो कि बाद में बहुत ज्यादा मुश्किलात पैदा कर रही हैं। तो बच्चियों को इस हवाले से माओं को समझाना चाहिए कि उनकी क्या लिमिट्स हैं, उनके लिए क्या सही है क्या गलत है, महरम ना महरम का फर्क। और बच्ची जब घर से निकले अपने स्कूल के लिए, कॉलेज के लिए या किसी तकरीब में, किसी खानदान की शादी ब्याह में जाने के लिए, तो एक नज़र माँ जरूर देख ले कि मेरी बेटी किस तरह ड्रेसअप हुई है, ये बहुत उसने क्या पहना है, सही है, और वो किस तरह जा रही है, वो देखने में कैसी लग रही है। तो ये चीजें बहुत ज्यादा मायने सही बात है। और पॉइंट ऑफ व्यू को चेंज कर दिया। हाँ बिल्कुल ऐसा ही है। और हम इंस्पायर हो रहे होते हैं बहुत सारी जगहों पर, अगर एज अ गर्ल मैं भी देखूँ तो हमारे सामने इंस्पिरेशंस होती हैं, लेकिन अगर हम अपने दीन में ही देख लें तो माशाल्लाह हजरत खदीजा रजी अल्लाह ताला अन्हा भी बिजनेस वुमन थी। बिल्कुल। आपने खुद बिजनेस किया और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके यहाँ काम करते थे, तो कितनी बड़ी मिसाल एग्जांपल है हर फील्ड में, सबसे बड़ी ताजर ताजर खातून। हाँ बिल्कुल, मैं यही कह रही हूँ कि हमने अपने मॉडर्नाइजेशन को बिल्कुल चेंज कर दिया, मतलब जो उस वक्त की लिमिट्स थी, जो आज की लिमिट्स हैं वो बिल्कुल ही चेंज है। अगर हम की बारीक बीनी को समझे, तो गहराई को समझे, तो बिल्कुल, आज के दौर में भी खवातीन जो कुछ कर रही हैं, अगर उन्होंने उन चीजों को फॉलो करते हुए किया और सिर्फ एक बात याद रखें कि हम मुसलमान खवातीन हैं, हम अपने दीन को रिप्रेजेंट करते हैं, तो फिर उन्हीं हुदूद को में रहते हुए जो है हमें आगे बढ़ना भी चाहिए और इन खवातीन को रोल मॉडल भी रखना चाहिए। और एक बहुत ही खूबसूरत बात मैम ने अपनी गुफ्तगू में शामिल की कि जरूरत से ज्यादा रोक टोक नहीं करनी चाहिए, क्योंकि एक फिर यही होता है कि बच्चा फिर छुप छुप के वो काम करता है लेकिन वो करता जरूर है। तो इससे वही वाली चीज है कि एक बच्चे को ये बताना कि भाई ये लिमिट्स हैं, इसमें रहते हुए आप सब कुछ करें, जरूरत से ज्यादा ना करें, लेकिन वही के रोक टोक अगर आप ज्यादा करते हैं बच्चों को, वही ये नहीं करो वो नहीं करो, तो फिर वो होता है कि वो करते तो हैं लेकिन वो फिर छुप छुप के करते हैं। वाह माशाल्लाह, बहुत बच्चों के लिए बहुत जरूरी है कि आप उनको एतमाद मिले और उनकी काउंसलिंग करें। बिल्कुल ज्यादा सख्ती और पनिशमेंट ये बच्चे को डाइवर्ट कर देती है, वो आपसे दूर ले जाती है, फिर बच्चा छुपकर वो सारे काम करता है जो आपके सामने नहीं कर पाता, नहीं कर पाता। तो पेरेंट्स का, माँ बाप का और खास तौर पर वालदा का बहुत बड़ा ये काम है, बहुत बड़ी जिम्मेदारी। बिल्कुल जी जी। और उस जिम्मेदारी को अगर समझ लें तो हमारे मुआशरे में जो तेजी से मैम ने भी कहा कि ड्रग्स और ये तमाम चीजें जो बहुत तेजी से, फ्रस्ट्रेशन बहुत तेजी से आ रहा है, तो उसमें कहीं ना कहीं इनसिक्योरिटी है। हाँ, कहीं ना कहीं पेरेंट्स हैं, मैंने ऐसी फैमिलीज देखी हैं जहाँ पर अगर चार बेटे हैं और चार बेटियां हैं, तो बेटियों को जो है वो तालीम से महरूम रखा जा रहा है, बेटे अच्छे से अच्छे स्कूल में पढ़ रहे हैं, और अगर बेटियां तालीम हासिल कर भी रही हैं तो किसी ऐसी मामूली से स्कूल में, कि इनका क्या है, इन्हें तो आगे क्या करना है। तो ये जो फर्क है
ये अंदर कहीं ना कहीं एक दुख पैदा करता है और दुख का इजहार या तो इंसान फिर वो सुसाइड रेट और एक और चीज फ्रस्ट्रेटेड हो जाता है। एक और चीज मैं यहाँ ऐड करना चाहूंगी, हम कैरेक्टर बिल्डिंग की बात बच्चों ही की क्यों करते हैं, मदर्स की कैरेक्टर बिल्डिंग बहुत जरूरी है सबसे पहले, क्योंकि वो एक नेशन को जो है वो आगे बढ़ा रही है। तो कैरेक्टर बिल्डिंग उस वक्त तक पूरी तरह से नहीं जो है वो हो सकेगी जब तक पेरेंट्स उन तमाम चीजों को फॉलो नहीं करेंगे, सही बात है, क्योंकि बच्चे अपने पेरेंट्स को रोल मॉडल समझते हैं, वो उन्हीं को फॉलो करते हैं। मैंने जिक्र किया हजरत बीबी फातिमा रजी अल्लाह ताला अन्हा का कि वो एक क्या मिसाल है उनकी, उनके बच्चे उनकी तरबियत खातून जन्नत है। तो ऐसी माँ तभी सामने आई जब उनकी तरबियत उनकी वालिदा हजरत बीबी खदीजा रजी अल्लाह तआला अन्हा ने की थी, और इतनी खूबसूरत तरीके से हम उन्हें खराज तहसीन पेश कर रहे हैं। और हमारे दरमियान मौजूद हैं सैयदा मारिया फहद, और इसी मौके का फायदा उठाते हुए मैं चाहूंगी कि आप खराज अकीदत पेश करें, मनकबत पेश करें हजरत बीबी खदीजा रजी अल्लाह तआला अन्हा के हुजूर। एक बहुत ही खूबसूरत कलाम है, मनकबत पेश करना चाहूंगी जी। हक ने बख्शा खदीजा को वो मर्तबा, हक ने बख्शा खदीजा को वो मर्तबा, खिदमत दीन का ये निशान बन गई, बन के दुल्हन रसूलों के सुल्तान की, बन के दुल्हन रसूलों के सुल्तान की, यूं फजीलत का ये आसमां बन गई, हक ने बख्शा सबसे पहली वो खातून इस्लाम है, जिंदगी उनकी आका पे कुर्बान है, सबसे पहली वो खातून इस्लाम है, पे कुर्बान है, माँ के कदमों में जन्नत तो वो क्या हुई, माँ के कदमों में जन्नत तो वो क्या हुई, जब के खातून जन्नत की माँ बन गई, जब के खातून जन्नत की माँ बन गई, मालो दौलत मेरा तुम सभी बांट लो, पर खुदा के नबी को अजियत दो, सभी बांट लो, पर खुदा के नबी को अजियत दो, जिनको सब लोग कहते हैं सादिक अमीन, जिनको सब लोग कहते हैं सादिक अमीन, उन्हें अभी के लिए ये अमां बन गई, हक ने बख्शा खदीजा को वो मर्तबा, खिदमत दी का ये निशान बन गई, बन के दुल्हन रसूलों के सुल्तान की, यूं फजीलत का ये
तिलस्मा बन गई। क्या खूबसूरत अंदाज और क्या खूबसूरत मनकबत है जनाब खदीजा रजी अल्लाह ताला अन्हा के हुजूर, माशाल्लाह बहुत खूबसूरत। नाज़रीन, इसी तसलसल में हमें हमारे सवाल का जवाब मौसूल हुआ है। अच्छा, YouTube चैनल पर लाइव कमेंट की सूरत में और WhatsApp पर भी हमें जवाब मौसूल हुआ है, लेकिन हमारी शर्त यह होती है कि जो सबसे पहले जवाब देता है इनाम का हकदार भी वही होता है। हाँ। तो YouTube चैनल पे हमें लाइव कमेंट दिया है सलमान राजपूत ने, और आप कहते हैं कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र 25 साल और हजरत खदीजा रजी अल्लाह ताला अन्हा की उम्र 40 साल थी। बिल्कुल बेशक, आपने बिल्कुल दुरुस्त जवाब दिया है और जल्द ही आपको आपका इनाम आप तक पहुंचा दिया जाएगा, लेकिन आप अपना फोन नंबर कमेंट सेक्शन में जरूर लिख दीजिएगा और साथ साथ हमें नेटवर्क भी बताइएगा। हाँ। कि आपका नंबर किस नेटवर्क, या फिर अगर आप कमेंट सेक्शन में नंबर ना भी लिखना चाहें तो हमारा मोबाइल नंबर आपकी स्क्रीन पर है 03133161636 पर, इस नंबर पर कॉल कर लें या फिर मैसेज के जरिए हमसे राब्ता करें और अपना मोबाइल नेटवर्क हमें जरूर कन्फर्म करें कि जिस पर हम आपको आपका इनाम पहुँचा सकें। और क्या खूबसूरत इम्तिजाज है कि हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र मुबारक सिर्फ 25 साल और आपकी उम्र 40 साल और फिर भी एक खूबसूरत ज़िंदगी आपने साथ गुजारी और इतना मतलब डेडिकेशन नज़र आती है इस रिश्ते में, मोहब्बत नज़र आती है इस रिश्ते में और एक मिसाल है, सब नज़र आता है औरत की जानिब से भी और एक मर्द की जानिब से भी। क्या खूबसूरत मिसाल है नाज़रीन। और इसी तसलसल में मैं बात करना चाहूँगी, हमारे दरमियान मौजूद एक और मेहमान हैं अनीसा सिद्दीकी साहिबा, जो वुमेन एम्पावरमेंट के ऊपर बहुत ज़्यादा काम कर रही हैं और ख़वातीन को एक समझे रिप्रेजेंट करती हैं, एक स्ट्रॉन्गली रिप्रेजेंटेशन है आपके हवाले से। मैम, क्या आप कहना चाहेंगी ख़वातीन के बारे में, ख़ास तौर पर हर शोबे में काम करने के लिए आगे आगे होती हैं, क्या मुश्किलात आपको फ़ेस करनी पड़ती हैं? ज़ाहिर सी बात है आप इस फील्ड में काम कर रही हैं, ख़ुद भी ये ख़ातून हैं, तो उन मुश्किलात का भी जिक्र करें, फिर आपने इस चीज़ को ओवरकम कैसे किया और अपना सफ़र आगे कैसे बढ़ा रही हैं? सबसे पहले तो मैं उस चीज़ को कंटिन्यू करूंगी कि जहाँ जब बच्चियों की तरबियत की बात आ रही थी जी, तो मैं यहाँ पे एक एडिशन करना चाहूंगी कि बच्चियों की तरबियत पे तो हम लोगों ने बात कर ली, लेकिन एक अच्छी माँ का, एक अच्छी औरत का सबसे पहला फर्ज ये है कि वो अपने लड़के को अच्छी तरबियत दे, उसको औरत की इज्जत करना सिखाए। सही, क्योंकि ये मुआशरा मर्दों का मुआशरा है, औरत कितनी भी यहाँ पे हार्ड वर्किंग, डेडिकेटेड, रिस्पेक्टेबल, रेप्यूटेड फैमिली से बिलोंग क्यों ना करती हो, लेकिन अगर उसको उसके मर्द की तरफ से इज्जत नहीं मिल रही होती तो वो डिग्रेड होके रह जाती है। मेल डोमिनेंस। तो सबसे पहले एक अच्छी औरत का फर्ज ये मैं समझती हूँ, वो माँ माँ ही नहीं है जो अपने बेटे को ये तरबियत ना दे कि बेटा औरत की इज्जत करो। सही। सबसे पहले औरत की इज्जत करो। सही। वो मर्द जो अपने घर में बैठी हुई माओ बहनों को तो बड़े इज्जत और एहतराम की निगाह से देखते हैं, लेकिन राहों रस्ते और गली और मोहल्लों की हर औरत को सिर्फ गंदी नजर से देखते हैं, एक गोश्त का टुकड़ा समझा जाता है, हेरासमेंट का निशाना बनाया जाता है। सही। आप जिस सोसाइटी की बात करें कि यहाँ औरतों को किन चीजों को ओवरकम करना पड़ता है जी। सबसे ज्यादा बड़ा चैलेंज ये होता है कि हमें मर्द की उस साइकी को चेंज करना है। हाँ, और वो एक औरत चेंज कर सकती है, वो एक अच्छी माँ और उसकी एक अच्छी तरबियत उसको चेंज कर सकती है। जब तक औरत को इज्जत नहीं दोगे, उसको इज्जत की निगाह से नहीं देखोगे, उसको माशरे में वो मर्तबा और मकाम हासिल नहीं होगा। हम आप हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात करें तो उन्होंने औरतों को इतनी इज्जत दी, औरत को जो इज्जत का मकाम दिया, बिल्कुल। उनकी जब बेटी हजरत फातिमा ज़हरा आती थी वो उनके अदब और एहतराम में खड़े हो जाते थे। सुभान अल्लाह। उन्होंने एक ऐसा दर्स दिया इस मुआशरे को, लेकिन हम उनकी पैरवी करना तो दूर की बात है, दूर दूर तक कहीं भी इन अहकामात को पूरे करते हुए नजर नहीं आते। आजकल की औरत सबसे ज्यादा जो चैलेंज फेस कर रही होती है वो अपने घर के मर्दों को फेस कर रही होती है, अपने मुआशरे के मर्दों की गंदी नजरों को फेस कर रही होती है। आया वो
किसी सियासी मैदान में काम कर रही है, किसी सामाजिक एनजीओ में काम कर रही है, किसी एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन में काम कर रही है, उसको कोई भी कामयाबी, कोई भी गोल अचीव करने के लिए सबसे पहले लोगों को खुश करना पड़ता है। व्हाई, क्यों, क्यों हम इस ऐसे मुआशरे में सांस ले रहे हैं, क्यों हम ऐसी चीजों को खत्म नहीं कर पा रहे। हम तब तक खत्म नहीं कर पाएंगे जब तक एक अच्छी औरत एक मर्द की सही तरीके से तरबियत नहीं करेगी, उसको औरत की इज्जत करना नहीं सिखाएगी। बिल्कुल ऐसे। आपका दूसरा सवाल की तरफ आती हूँ। जी जी बिल्कुल। आप किस तरह से इस फील्ड में आई, आपने किस तरह से सोचा कि खवातीन के लिए क्या इंस्पिरेशन है आपकी, वो बताइए। मैं अपनी थोड़ी सी कहानी जरूर शेयर करूंगी। मेरी चाइल्डहुड में शादी हुई थी। जी जी। माय मदर बिलोंग्स टू अ एजुकेशनल फैमिली, शी वाज अ एजुकेशनिस्ट, माय फादर वाज अ एजुकेशनिस्ट। ही डाइड व्हेन आई वाज इन क्लास 10th। सून आफ्टर दैट माय मदर डिसाइडेड फॉर माय मैरिज, बिकॉज आई हैव नो, आई वाज जस्ट अ लोनली चाइल्ड और मेरे कोई सिबलिंग्स नहीं थे। सही। तो इसलिए उन्होंने फैसला किया कि शादी करवाई जाए, क्योंकि यही एक पेरेंट्स की सोच होती है कि हमारे बाद हमारी बच्ची की लुक आफ्टर कौन करेगा। इस मुआशरे में एक एक अकेली बच्ची कैसे फल फूल सर्वाइव कर सकेगी। शादी जब मेरी हुई तो मैं आई वॉज जस्ट मैट्रिक पास। उसके बाद अल्हम्दुलिल्लाह मुझे बहुत सपोर्टिव फैमिली मिली। मैंने अपनी शादी के बाद एजुकेशन को कंटिन्यू किया, पोस्ट ग्रेजुएशन, किसी भी कोई भी एक सिंगल मैं कहती हूँ हार्डल नहीं आई। सही। और कोई भी साल मेरा जाया नहीं हुआ। अल्हम्दुलिल्लाह बच्चे भी हुए, बच्चों को भी पालती रही, अपनी पढ़ाई भी कंटिन्यू करती रही, सोसाइटी के लिए काम भी करती रही। सही। फिर जो है ये सोचा कि माशरे में कुछ करना चाहिए। सही, सही। वो खवातीन, मुझ जैसी ऑर्फन, कई ऐसी बच्चियां हैं, यतीम बच्चियां हैं जिनको सपोर्ट की जरूरत होती है, लेकिन उनकी सपोर्ट नहीं की जाती और उनको कुछ, उनको आगे नहीं बढ़ने दिया जाता। बेशक। उनके लिए काम करूं, अपने यूथ के लिए काम करूं। सही। तो ये समझे कि मेरी इंस्पिरेशन मैं खुद थी। वाह वाह। कि जब मैं चाइल्डहुड पे इतने सारे चैलेंजेस को एक्सेप्ट करके आगे बढ़ सकती हूँ तो क्यों कोई, तो सब बढ़ सकते हैं। सब बढ़ सकते। बिल्कुल ऐसा ही। एवरीथिंग इज पॉसिबल। हर घर में एक मोहतरमा बेनजीर रहती है आज भी। जी, हर घर में एक मारवी ससुई रजिया सुल्ताना आपको मिलेगी। बिल्कुल ऐसा ही। लेकिन वेयर देयर इज अ विल देयर इज अ वे। बेशक। चैलेंजेस को वही उबूर कर सकता है जिसमें उसका कॉन्फिडेंस लेवल हो, जो उसको करना चाहता हो। कोई काम मुश्किल नहीं होता। हाँ, अगर औरत अपने क्राइटेरिया में रह के अपनी सोसाइटी के अहकामात को मद्देनजर रखते हुए काम करती है मुआशरे में, जी, तो उसके लिए रुकावटें ना डालो। हाँ, उसकी सपोर्ट करो, उसको इज्जत दो। सही। क्योंकि औरत सिर्फ इज्जत डिजर्व करती। बिल्कुल है। बेशक। अगर उसको इज्जत दोगे वो चट्टानों से ज्यादा मजबूत मिलेगी। पहाड़ अपनी जगह से हट जाएगा। औरत अगर किसी मकसद को हासिल करने के पीछे लग जाए वो कभी नहीं हटेगी, उसको हासिल करके छोड़ती। बेशक, बेशक। तो मैं इस प्लेटफॉर्म से आज इतनी बाबरकत रात है, बेशक, सहरी की तरफ हम लोग जा रहे हैं, से देखने सुनने वाले तमाम व्यूअर्स से इल्तिजा करूंगी कि हमारे मुआशरे की औरत को सपोर्ट करो, उसको इज्जत दो और उसको आगे लेकर आओ। इस जगह ये देखा जाता है औरत ही औरत की दुश्मन भी होती है। औरतें ही औरतों की लेग पुलिंग कर रही होती हैं, औरतों ही औरतों को पीछे धकेलने की साजिशें कर रही होती हैं। एक घर में ही अगर हम देखें तो सियासत होती है। हाँ, बिल्कुल ऐसे। सास नंदे बहुएं आपस में एक पूरा जो है वो एक एक सियासी मैदान सजा हुआ होता है। तो ऐसा ना करें। वो बहुएं बेटियां जो अपने माँ बाप को, अपने जो लाडों से पली हुई होती हैं, माँ बाप ने जिनको फूलों की तरह पाला हुआ होता है, उनको प्यार दें, उनको इज्जत दें। वो सब कुछ छोड़ के आपके पीछे आती हैं, उनको केयर दें। और अगर वो एजुकेशन हासिल करना चाहती हैं, बराए मेहरबानी अपनी बच्चियों को तालीम दें सबसे पहले। सबसे पहले जरूर। अगर उसको कोई और जेवर नहीं भी देंगे, दौलत नहीं भी देंगे, तालीम होगी तो ये सबसे बड़ा जेवर। वो पूरे मुआशरे को तालीम याफ्ता बना सकती है।
और उसको इज्जत दें। बिल्कुल बिल्कुल, बस हम माएं, हम बहनें, हम बेटियां, कौमों की इज्जत हमसे बेशक हमसे है। बहुत बहुत शुक्रिया। और जिस तरह मैंने पहले भी कहा कि एक स्ट्रॉन्ग पॉइंट ऑफ व्यू के साथ अपनी बात को आगे रखती हैं और ख्वातीन को रिप्रेजेंट करती हैं, हम बहुत शुक्रगुजार हैं मैम अनीसा सिद्दीकी के। और क्या खूबसूरत महफिल है, हर तरह की बात हो रही है। और इस महफिल की खूबसूरती मैं समझती हूँ ये कि हर उम्र से ताल्लुक रखने वाली खातून आज इस सेट पर मौजूद हैं, तजर्बाकार खवातीन भी मौजूद हैं, हमारे साथ कम से बच्ची भी मौजूद हैं। हम बहुत कुछ सीख कर आज यहाँ से उठेंगे। और जो देखने वाले व्यूवर्स हैं ख़ास तौर पर, हम आपसे भी कहेंगे कि आपके जहनों में अगर कोई सवाल अभी भी है, हमारी कोशिश है कि हम ज़्यादा से ज़्यादा अपने मेहमानों से बात कर सकें, तो अपने सवाल हम तक ज़रूर पहुँचाएँ। और यही है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत जिस पर हम काम कर रहे हैं, न सिर्फ अपने अल्फाज के जरिए बल्कि अपने अमल के जरिए। ज़रूर बताएं कि आप उनके उम्मती हैं और अमल यही है, उनकी नात यही है कि हम मुआशरे के लिए काम करते रहें, क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पूरी ज़िंदगी में हमें एक यही चीज़ मिलती है। बिल्कुल, तो इसी तसलसल में मैं माहम आयशा से मुल्तमिस हूँ कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में हदिया नात का तोहफ़ा पेश करें। मेरी जानिब भी हो इक निगाहे करम, ए शफी उल्वरा खतमुल अंबिया। मेरी जानिब भी हो इक निगाहे करम, ए शफी उल्वरा खतमुल अंबिया। आपे नूरे अजल, आपे शम्मा हरम, आप शम्सुद्दुहा खतमुल अंबिया। आप शम्सुद्दुहा खतमुल अंबिया। ए फसीहुल बया, ए बलीगुल हिसा, ए वहीदो ज़बा मावराए गुमा। आप का नूर अस्कराता करा, आप का नूर है अस्कराता करा, शाहिदे किबरिया खतमुल अंबिया। शाहिदे किबरिया खतमुल अंबिया। ए जबीलो शियम, ए इमामुल उमम, ए जमीलो शियम, ए इमामुल उमम, आप गए साहिबे जो तो अबरो करम। हस्ती ये मुग्तनम किबलाए मोहतरम, हस्ती ये मुग्तनम किबलाए मोहतरम, ए रसूल खुदा खतमुल अंबिया। ए रसूल खुदा खतमुल अंबिया। आप गए वजह गए तखलीक कोनो मकान, आपके दम से गए ये जमीन आसमान। आप गए बेनिशान निका भैया निशा, आप है बेनिशा निका भैया निशा, ऐश ही तो सरा खत।
किया आपके सर पे लोलाक का ताज है आप ही को फकत फखरे मेराज है आपके हाथ इस्लामी की लाज है या नबी मुस्तफा खतमुल अंबिया या नबी मुस्तफा खतमुल अंबिया मुर्तजा मुजतबा खतमुल अंबिया मरहबा मरहबा खतमुल अंबिया मेरी जानिब भी हो इक निगाह करम ए शफी उल्वरा खतमुल अंबिया सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह बहुत खूबसूरत कलाम पेश फरमा रही थी माहम आयशा नाज़रीन इसी के साथ मैं बताती चलूं कि हमारे मुख्तलिफ प्रोग्राम्स होते हैं जैसे कि किड्स खैर खबर जिसमें आप हमें अपनी तस्वीर रोज़ा कुशाई की बिस्मिल्लाह की और आमीन की हमें भेजते हैं और हम अपने प्रोग्राम का हिस्सा बनाते हैं और ये प्रोग्राम होस्ट करते हैं इम्बिसात खान और अल्तमश खान इसी के साथ चराग जिसमें को कामयाब ज़िंदगी के रहनुमा उसूल बयान करती हैं अलमीना कंवल शेख इसी के साथ फ़ी शाहर रमज़ान जो अभी आपने मुलाहिज़ा फरमाया जिसमें हम रमज़ानुल मुबारक में रोनुमा होने वाले तारीख़ी वाक़यात को बयान करते हैं और ये प्रोग्राम होस्ट करती हैं आयशा जाहिद इसी के साथ ताबीर ख्वाब में आपकी तरफ से मौसूल होने वाले ख्वाबों की ताबीर बताती हैं हमारे साथ मौजूद हैं मुअब्बिर मासूमा जहरा और इसी के साथ तजवीदुल कुरान ये प्रोग्राम होस्ट करते हैं कारी मोहम्मद अहमद और कुलू वशरबू ये एक कुरान की आयत है खूब खाओ पियो तो ये प्रोग्राम होस्ट करती हैं आमना खान इसी के साथ मतालिबुल फुरकान कुरान मजीद की शरह पर ये प्रोग्राम तरतीब दिया गया है और इसको होस्ट करते हैं सरवकार अहमद वकार और इसी के साथ तबवीबुल कुरान यानी अगर आप चाहें कि कुरान मजीद को हम मुख्तलिफ चैप्टर्स के ज़रिए कैसे समझ सकते हैं यानी अगर ज़कात का मौजू है और वो ज़कात कुरान मजीद में कहाँ कहाँ और किस किस तरह से बयान की गई है तो वो आप मुलाहिज़ा फरमाएंगे तबवीबुल कुरान में और ये प्रोग्राम मिस मुनीरा यानी कि मैं खुद करती हूँ इसी के साथ हमारे साथ शामिल हैं दो प्रोग्राम्स या दो कॉम्पिटिशन्स एक है रूह कुरान यानी कुरानी कवानीन पर मबनी क्विज़ कॉम्पिटिशन और इसको होस्ट करते हैं अब्दुल गनी अंसारी साहब और इसी के साथ हमारा आखिरी कॉम्पिटिशन अल्लामाहुल बयान यानी कि स्पीच कॉम्पिटिशन है और इसको होस्ट करते हैं मोहम्मद उमर नाज़रीन इसी के साथ हम चलते हैं और बढ़ते हैं आगे अपने प्रोग्राम की तरफ तजवीदुल कुरान मुलाहिज़ा फरमाइए अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू आप सब हजरात को प्रोग्राम तजवीदुल कुरान में खुश आमदीद कल हमने अपने पहले सबक में तजवीद के तारुफ के बारे में पढ़ा था आज हम मखरज के बारे में पढ़ेंगे मखारिज वो जगह कहलाती हैं जहाँ से हरूफ निकलते हैं मखारिज लफ्ज़ मखरज की जमा है और अरबी के 29 अल्फाज इन्हीं मखारिज से निकलते हैं अगर हम तजवीद की किताबों का मुताला करें तो हमें दुश्वारी ये पेश आती है कि वो एक तवील बहस होती है उसमें और मखारिज को बहुत ज़्यादा लंबा चौड़ा करके बयान किया जाता है बास किताबों में 17 मखारिज दिखे गए हैं बास में 14
लेकिन हम इसको बिल्कुल नहायत ही मुख्तसर अंदाज में आपके सामने पेश करेंगे, जो बिल्कुल आपको याद करने में बहुत सहूलत देगा। हमने इसको 5 मखारिज के अंदर कलम बंद किया है। 1 होठ, 2 नाक का बांसा, 3 ज़बान, 4 मुंह के खाली हिस्सा यानी मुंह के खाली हिस्से की हवा, 5 हलक। ये 5 मखारिज हैं और इन्हीं 5 मखारिज से अरबी के हरफ तहज्जी यानी तमाम अल्फ़ाबेट्स अदा होते हैं। अब हमें मालूम करना है कि कौन सा हर्फ किस मखरज से निकलता है। इससे पहले हम आपको एक आसान तरीक़ा बताएं कि किसी भी हर्फ के मखरज को जानना हो तो उसको हम आसान तरीके से कैसे जान सकेंगे। हम सबसे पहले उस हर्फ को लेंगे जिस हर्फ का हमें मखरज जानना है, और उससे पहले हमने हमज़ा मुतहर्रिक लगाना है और उस हर्फ को साकिन कर हमने पढ़ना है, जैसे हमज़ा बा ज़बर अब। हमें बग़ैर हिलाए पढ़ना है, जैसे हमज़ा बा ज़बर अब। जहाँ हमारी आवाज़ रुकेगी वहीं से उस हर्फ का मखरज होगा। बा का मखरज हम जब पढ़ेंगे हमज़ा बा ज़बर अब, तो यहीं से बा का मखरज शुरू हो जाएगा यानी बा। अगर हम ता का मखरज जानना चाहते हैं तो इसके लिए हमज़ा को ता के साथ मिलाकर पढ़ेंगे, हमज़ा ता ज़बर अत, तो यहीं से ता शुरू होगा ता। इसी तरीके से हर हर्फ को अदा करेंगे तो उस हर्फ को साकिन करके उससे पहले हमज़ा मुतहर्रिक लगाएंगे और फिर जहाँ हमारी आवाज़ रुकेगी वहीं से उस हर्फ का मखरज होगा। बस आज के लिए इतना ही, आप हमारे साथ रहिए। अस्सलामु अलैकुम। नाज़रीन, प्रोग्राम तजवीदुल कुरान आप मुलाहिज़ा फरमा रहे थे। अब मैं शामिल करूंगी कुछ कमेंट्स जो हमें लाइव यूट्यूब चैनल पे मौसूल हुए हैं। मरियम वक़ार कहती हैं, माशाल्लाह बहुत खूब, बेस्ट ऑफ लक, बहुत शुक्रिया। बुशरा नईम, मोहम्मद जाहिद शेख, शाहान चौहान, अब्दुल गनी अंसारी, मुनीबा, अलीज़ा और अब्दुल गनी, बुशरा नईम, अवेस मेमन, ये सब हमारे साथ लाइव कमेंट्स पे मौजूद हैं और प्रोग्राम की बहुत तारीफ़ कर रहे हैं। आपका बहुत शुक्रिया और हमारी हौसला अफजाई के लिए और तारीफ़ करने के लिए। इसी के साथ मोहम्मद अहमद हमारे साथ शामिल हैं, कहते हैं कि माशाल्लाह बहुत खूबसूरत ट्रांसमिशन हो रही है। उस्मान कहते हैं कि अस्सलाम वालेकुम माशाल्लाह, और सैयद माजिद अली कहते हैं कि सुभान अल्लाह माशाल्लाह। अवेस मेमन, उस्मान और रुताब कहते हैं कि माशाल्लाह सुभान अल्लाह, बहुत ही खूबसूरत महफिल हो रही है। आप सबकी हौसला अफजाई का बेहद शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया नाजरीन। और आप इतना पसंद कर रहे हैं इस ट्रांसमिशन को, इस महफिल को, और वो जाहिर होता है आपके कमेंट्स के जरिए कि आप हमें लाइव देख रहे हैं और आपकी कॉल्स का सिलसिला, आपके कमेंट्स का सिलसिला इसी तरह से जारी रहता है। और इतनी खूबसूरत महफिल है, मैं चाहूँगी कि एक और नात हम माहम आयशा से सुने और ये तसलसल यूँ ही जारी रहे। तो माहम आयशा, एक और खूबसूरत कलाम सुनाइए। आखरी उम्र में क्या रो न के दुनिया देखूं मेरे मौला, आखरी उम्र में क्या रो न के दुनिया देखूं, अब तो बस एक ही धुन के मदीना देखूं, अब तो बस एक ही धुन है। बुला लो यार रसूल अल्लाह, बुला लो यार रसूल अल्लाह, बुला लो फिर मुझे शागे बहरोबर मदीने में, मैं फिर रोती हुई आऊं तेरे दर पर मदीने में। बुला लो गम गरीबों को, बुला लो या रसूल अल्लाह, बुला लो हम गरीबों को, बुला लो या रसूल अल्लाह।
धुन है मेरे मौला मेरी आंखें मुझे वापस कर दे मेरे मौला मेरी आंखें मुझे वापस कर दे ताकि इस बार मैं जी भर के मदीना ताकि इस बार मैं जी भर के मदीना देखूं अब तो बस एक ही धुन है जालियां देखूं के दीवा रोद रोबा बेघरम जालियां देखूं के दीवा रोद रोबा बेघरम अपनी माँ जूर निगाहों से मैं क्या क्या देखूं अपनी माँ जूर निगाहों से मैं क्या क्या देखूं अब तो बस एक ही धुन है सुभान अल्लाह और काश एक बार योगी उम्र बसर हो मेरी सुबह काबे में और शाम को तैबा देखूं सुबह का बी में और शाम को तेबा देखूं अब तो बस एक ही धुन है मैं मदीने चला मैं मदीने चला फिर करम हो गया मैं मदीने चला ऐश देखो देखो जरा मैं मदीने चला अब तो बस एक ही धुन है के मदीना देखूं अब तो बस एक ही धुन है और अब मैं कहां हूं ये समझ लो तो उठाऊं नजरे दिल जरा संभल तो फिर जा निबेखिजरा देखूं दिल जरा संभल तो फिर जा निबेखिजरा देखूं अब तो बस एक ही धुन है के मदीना देखूं आखरी उम्र में क्या रौनक दुनिया देखूं सुभान अल्लाह माशाल्लाह बहुत खूबसूरत कलाम पेश कर रही थी माहम आयशा नाज़रीन कराम इसी तसलसल में हमारे साथ एक और मेहमान मौजूद हैं उनसे मैं ज़रूर बात करना चाहूँगी स्पोर्ट्स फील्ड से ताल्लुक़ रखती हैं बिनाज़ सैयद मासूम अली बिनाज़ हमारे नाज़रीन को ये बताइए कि ख़वातीन की ट्रेनिंग के हवाले से ख़ास तौर पर अगर हम बात करें और ताइक्वांडो की या फिर कराटे की खास तौर पर क्योंकि क्रिकेट तो लड़कियां फिर भी खेल लेती हैं लेकिन ये एक ऐसा गेम है जिसमें आपको बहुत ज़्यादा स्टैमिना भी चाहिए बहुत ज़्यादा पावर भी चाहिए तो क्या ख़ास कोई ऐसे इदारे हैं जो ख़वातीन की ट्रेनिंग के हवाले से काम करते हैं और आपने किस तरह से ट्रेनिंग का आगाज़ किया कहाँ कहाँ कौन आपके उस्ताद थे कैसे सीखना शुरू किया ये भी हमें ज़रूर बताइए सबसे पहले मैं ये बताऊँगी कि जिस टाइम मैंने स्टार्ट किया था तो एक ही उस टाइम कोच हुआ करते थे फरशाद हुसैन कुरैशी जी तो उनके पास मैंने काफ़ी टाइम ट्रेनिंग करी उसके बाद फिर थोड़ा सोशल मीडिया जिस टाइम मैंने किया था उस टाइम सोशल मीडिया इतना एक्टिव नहीं था उसके बाद नेट और ये सब चीज़ें आई तो फिर इस चीज़ की अवेयरनेस भी आई सही
फिर उसको देखते हुए जो कोचेस क्वालिफाइड होते गए उनके स्टूडेंट्स, उन्होंने अपनी एकेडमी बनानी शुरू की। सही। फिर इसी तरह से फिर जब ये एकेडमी स्टार्ट हुई तो उसमें फिर हमने अपनी एक फीमेल कमेटी रखी थी। सही। जो सिर्फ फीमेल्स को ट्रेनिंग करवाएं और सबसे पहले उनकी फिजिकल फिटनेस, क्योंकि मोस्टली बॉयज से ज़्यादा गर्ल्स की इतनी नहीं होती है जितनी बॉयज में होती है फिटनेस। तो उनकी फिटनेस के लिए हमने सबसे पहले ये प्लान रखा था कि योगा करवाया जाए। योगा के बाद हम फिर उनकी फिटनेस की तरफ आए। फिर जो बच्चियां करना चाहती थी फिर उनको हमने एज अ गेम उनको उसमें अपॉइंट किया। सही। लेकिन उसमें भी हमें बहुत सारी हर्डल्स आती रही। पेरेंट्स हमें बच्चियां भेज तो दिया करते थे सेंटर में, लेकिन वो आगे हमें कंपटीशन में नहीं ले जाने देते। लेकिन मैंने काफ़ी टाइम पूरा पाकिस्तान टूर किया है। हर जगह से मैंने खेला, तकरीबन गोल्ड मेडल, सिल्वर मेडल, माशाल्लाह, सूबाई गेम सब में मेरी पोजीशंस रही है। उसकी बेस पे फिर मुझे आर्मी से ऑफर आई थी, लेकिन थोड़े से कुछ फैमिली इश्यूज थे तो वो मैं नहीं कर पाई। सही। फिर उसके बाद मेरी मास्टर्स किया, उसके बाद इसी तरह से बस सिलसिला चलता रहा। कहीं कोई मसला, कोई प्रॉब्लम। माशाल्लाह, आप तो मेरे ख्याल में काफी इंस्टीट्यूट्स हैं जहाँ पर बच्चियाँ भी जाकर ये खेल भी सीख सकती हैं और कर सकती हैं। अब पहले से ज्यादा अब ज्यादा अवेयरनेस आ गई है और अब मीडिया भी इतना एक्टिव हो गया है कि जिससे देखकर पेरेंट्स को भी शहूर आता जा रहा है। अच्छा, आपने अभी जिक्र किया आपने मास्टर्स किया, तो इस पर भी रोशनी डालें कि आपने इसी फील्ड में मास्टर्स किया है, और अगर किया है तो फिर इस फील्ड में वो कौन से सब्जेक्ट्स हैं? भाई हमने तो साइंस पढ़ी, ये इंग्लिश पढ़ा, ये वाले सब्जेक्ट्स हमारे हैं, तो आप अपने सब्जेक्ट्स बताएं कि स्पोर्ट्स फील्ड में कौन से सब्जेक्ट्स पढ़ाए जाते हैं। स्पोर्ट्स में सबसे पहले हमें जो पढ़ाया जाता है स्पोर्ट्स इंजरी, मेडिसिन, एनाटॉमी, फिजियोलॉजी, साइकोलॉजी, बायोमैकेनिक्स। अच्छा, जितने भी एक प्लेयर की पर्सनैलिटी से जो बिलोंग करती हैं चीज़ें वो उस सब्जेक्ट में रखी जाती है। सही है। और इसी फील्ड में साथ साथ आपकी प्रैक्टिस भी होती होगी। जी, प्रैक्टिस हर गेम्स का टीचर हमें अलग होता था। सही है। और इसके अंदर हमें स्पेशलाइजेशन करनी पड़ती किसी एक गेम में। सही तो है। मैंने बास्केटबॉल में की थी और टेबल टेनिस और बैडमिंटन में। माशाल्लाह, जबरदस्त। अच्छा, अभी बच्चियां भी आपको देख रही होंगी, तो कोई खास बात, कोई मैसेज आप देना चाहें अपनी फिटनेस के? बहुत सारे हैं बच्चे हमारे स्कूल्स में भी, सुबह ब्रेकफास्ट नहीं करके आ रहे होते, अपनी फिटनेस का ख्याल नहीं रख रहे होते। आप एक कोच हैं माशाल्लाह, आप एक इंस्पिरेशन हैं जो माशाल्लाह इंटरनेशनल लेवल पर, नेशनल लेवल पर खेली हैं, तो ये एक इंस्ट्रक्शन ज़रूर दे दें सब बच्चियों को, खास तौर पर बच्चों को, कि किस तरह अपनी डाइट को मेंटेन रखते हुए चलना चाहिए। ब्रेकफास्ट, ये कहा जाता है कि ब्रेकफास्ट बहुत ज़्यादा, जिसे कहा जाता है कि बादशाहों जैसा नाश्ता करें, तो नाश्ता भरपूर करें, नाश्ता लाजमी होना चाहिए लेकिन डाइट के साथ। यानी कि मतलब मैंने देखा कि पेरेंट्स अपने बच्चों को जंक फूड ज्यादा दे रहे होते हैं। क्योंकि हमारे स्कूल में भी एक्टिविटी चली थी कि बच्चों का लंच बॉक्स चेक करना है, मतलब जो बच्चे घर से लेके आ रहे हैं उनका आपने चेक करना है कि उन्हें क्या दिया जा रहा है। सही। तो उससे भी हमें पता चला कि मोस्टली पेरेंट्स जंक फूड उनको रात को दिलाया है और वही लंच बॉक्स में उनको दे दिया जाता है, तो वो एक हेल्दी फूड नहीं होता। सबसे पहले अच्छा नाश्ता होना चाहिए, बॉयल एग, मिल्क और पराठा ले सकते हैं, न्यूट्रिशन अच्छी होनी चाहिए। तो वही है जो आपकी बिल्डिंग करता है और बॉडी को स्ट्रॉन्ग करती है सारी चीजें। अगर कुछ नहीं खा रहे हैं तो दो बॉयल एग ले लें, वो आपके लिए बहुत सही हेल्दी है। बहुत बहुत शुक्रिया आप हमारे साथ मौजूद थी। और नाज़रीन, ये एक पैगाम भी है आप सबके लिए कि तालीम के साथ साथ खेल के मैदान में भी बच्चों को लेकर आएं। और खेल अब सिर्फ मेरे ख्याल में मोबाइल तक महदूद हो गया है। बच्चों से पूछें व्हाट गेम डू यू प्ले, तो बच्चा नाम कुछ ऐसे गेम्स का लेता है जो सिर्फ मोबाइल पर खेले जाते हैं। तो इस तरफ भी लेकर आएं, बच्चों का रुझान इस तरफ भी करें, ये एक मैसेज है आप सबके लिए। और हम अपनी बीमारियों का रेशो भी बढ़ता जा रहा है, क्योंकि वही फिजिकल एक्टिविटीज बहुत कम होती जा रही है, वही गेम्स, मोबाइल, लैपटॉप, इसी पे ही बच्चा हर वक्त बिजी रहता है। मोबाइल, लैपटॉप, इन चीजों को यूज करने से बच्चों का वेट ज्यादा बढ़ रहा है। और ये एक सर्वे भी आया था कि बच्चों ने इंडोर एक्टिविटी में ज्यादा रहते हैं, बाहर एक्टिविटी उनकी नहीं है। हाँ, बिल्कुल ऐसा ही है। और इस तरफ निशानदेही कर रही थी हमारे साथ थी बिना सैयद मासूम अली, और हम अपने तमाम ही मेहमानों का शुक्रिया अदा करते हैं जिन्होंने आज इस खूबसूरत महफिल में हमें ज्वाइन किया, और बहुत ही मैं कहती हूँ कि इंफॉर्मेटिव गुफ्तगू रही आप सबके साथ। हर हर मौजू पर हमने कोशिश की आपसे बात करें और लोगों तक जितनी ज़्यादा मालूमात पहुँचा सकते हैं, तो हम शुक्रिया अदा करते हैं मैम आबिदा गदीर का कि आपने वक्त निकाला, आप हमारे साथ मौजूद थी। मैम अनीसा सिद्दीकी साहिबा
बहुत अच्छी गुफ्तगू रही आपके साथ, बहुत अच्छे पॉइंट्स आपने भी पेश किए, और बिनाज सैयद मासूम अली से भी बात हो रही थी। इसी के साथ हमारे साथ मौजूद थी सैयदा मारिया फहद, और एक खूबसूरत आवाज़ के साथ आपने तालीम के बारे में भी हमसे बात की और उस पर भी रोशनी डाली। और हमारे साथ माहा मायशा और अलीज़ा भी मौजूद थी। नाज़रीन, ट्रांसमिशन अपने आखिरी मैं यूँ कहूँगी मराहिल में है, और हम यहीं पर अपने नाज़रीन को और हाज़रीन को शुक्रिया कहेंगे, लेकिन आखिर में हम एक नात सुनेंगे, खूबसूरत कलाम सुनेंगे, सलाम बल्कि यूँ कहूँगे वो सुनना चाहेंगे मिस मारिया फहद की आवाज़ में। और आपसे मुलाकात होगी इंशाल्लाह कल एक और खुसूसी नशरियात के साथ, मतलाइल फजर की नशरियात के साथ। अपनी राय का इसी तरह से इजहार करते रहिए, और इस सेट से इजाज़त दीजिए हमें, और आप यहाँ से हम आपसे इजाज़त चाहेंगे, लेकिन इसके बाद आप एक प्रोग्राम ज़रूर मुलाहिजा करेंगे जो कि होता है मतालिबुल फुरकान, और वो इसके साथ जारी रहेगा। तो यहाँ से हम आपसे इजाज़त चाहते हैं, अपना बहुत ख्याल रखिएगा, अपनी मेज़बान मासूमा जहरा और मुनीरा खान को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़। मादरे फातिमा सारी उम्मत की माँ, मादरे फातिमा सारी उम्मत की माँ, यानी हजरत खदीजा पे लाखों सलाम। वो मलीका अरब मौन से आसिया, वो मलीका अरब मौन से आसिया, यानी हजरत खदीजा पे लाखों सलाम। शाह कौन की पहली जो जाए वो, शाह कौन की पहली जो जाए जो सब सितारों से रोशन सितारा जो दीने इस्लाम का एक सहारा है, जो यानी हजरत खदीजा पे लाखों सलाम। माल अपना जो दी पर बंधाती रही, जख्म खाती रही, मुस्कुराती रही, यानी हजरत खदीजा पे लाखों सलाम। जिनको जिब्रील भेजे खदीजा पे लाखों सलाम। मादरे फातिमा सारी उम्मत की माँ, यानी हजरत खदीजा।
खदीजा पे लाखों सलाम। اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ناظرین کرام، پروگرام مطالب الفرقان کے ساتھ وقار احمد وقار حاضر خدمت ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین کرام، کل ہمارے درس کا اختتام جس جگہ ہوا تھا وہیں سے سورہ فاتحہ کی شرح کے اس درس کو جاری رکھتے ہیں۔ بات چل رہی تھی دین پر، اور جس آیت کا تذکرہ کیا گیا سورۃ نمبر 12 کی آیت نمبر 76، جس میں دین الملک کے الفاظ ہیں، دین الملک یعنی شاہ مصر کے قانون کے مطابق۔ اب دوسرا مقام دیکھیے، سورہ نور میں جہاں زانی اور زانیہ کی سزا کا ذکر ہے، انہیں 100 کوڑے لگائے جائیں، ولا تاخذکم بہما رافتن فی دین اللہ، سورۃ نمبر 24 آیت نمبر 2۔ دین اللہ کے معاملے میں تم نرمی مت برتو، نرمی سے کام مت لو۔ اب تو یہاں واضح ہے کہ دین اللہ کے معنی خدا کا نظام عدل ہے، خدا کا نظام قانون ہے، یعنی خدا کے قانون کو نافذ کرنے میں تم نرمی سے کام نہ لو، نرمی نہ برتو۔ یہاں بھی دین کے معنی بالکل واضح ہو جاتے ہیں۔ سورہ توبہ کی ایک آیت میں ایک طرف تو اس نظام خداوندی کے لیے یہ لفظ دین آیا ہے جو خارجی کائنات میں کار فرما ہے، اور اسی کے ساتھ ان پابندیوں کے لیے بھی آیا ہے جو اس سلسلے میں انسانوں کے اوپر عائد کی گئی ہے، جماعت مومنین پر عائد کی گئی ہے، جماعت مومنین پر پابندی عائد کی گئی ہے۔ یہ دونوں نظام، یعنی خارجی کائنات کا نظام اور انسانوں کی زندگی کے اندر جو نظام تمدن، معاشرتی یا سیاسی نظام ہے، ان دونوں کے لیے ایک ہی لفظ دین استعمال کیا گیا۔ کہا یہ ہے کہ انا عدت الشہور عند اللہ 12 شہرا فی کتاب اللہ یوم خلق السماوات والارض منہا 4 حرم ذالک الدین القیوم، سورۃ نمبر 9 کی آیت نمبر 36۔ یعنی سال کے مہینے 12 ہیں، اور یہ وہ 12 مہینے ہیں، یعنی پورے سال کو 12 پر تقسیم کرنا ہے، جو تخلیق ارض و سما کے وقت سے اللہ کے قانون کے مطابق تھے۔ یہاں قانون کے لیے کتاب کا لفظ آیا ہے، قانون کے لیے کتاب کا لفظ آیا ہے، اشارہ شہرن فی کتاب اللہ یوم خلق السماوات والارض، تو قانون کے لیے کتاب کا لفظ آیا۔ اور میرا یہ خیال ہے کہ یہ پہلے بھی ہم ایک دفعہ اس حوالے سے بات کر چکے ہیں۔ میں اس کے معنی یہ وہاں پر بھی یہ بیان کیے تھے، یہاں پر بھی اسی لحاظ سے ہی بات کو آگے چلاتے ہیں کہ یہ تو ہو گیا وہ نظام جو خارجی کائنات میں کار فرما ہے، اور اس میں انسانوں پہ یہ پابندی لگائی کہ منہا 4 حرم، سورۃ نمبر 9 آیت نمبر 36۔ 4، ان میں 4 مہینے ایسے ہیں جن میں جنگ کی ممانعت ہے، حرمت کے مہینے ہیں، جنگ نہیں ہوگی۔ یہ انسانی زندگی کے متعلق ایک قانون آیا تو کہا ذالک دین القیوم۔ اور یہ 4 مہینوں کا سوال ہم اپنی مطلع الفجر کی نشریات میں بھی پوچھ چکے ہیں کہ وہ کون سے 4 مہینے ہیں جن میں عرب میں جنگ کی ممانعت تھی۔ تو بہرحال ذالک دین القیوم، یہ دین قیوم ہے، محکم دین ہے۔ آپ دیکھیے کہ یہاں دین دونوں معنی کے اندر آ گیا ہے، نظام کائنات کے اندر خداوندی قوانین کی کار فرمائی، اور انسانوں کی دنیا کے اندر خدا کے قوانین کی پابندی۔ نظام کائنات خارجی کائنات میں بھی، اور انسانوں کی دنیا میں جو قوانین کار فرمائے وہاں پر بھی اللہ کے قوانین کی پابندی کی جائے گی۔ سورہ آل عمران میں دیکھیے کہ اسی حقیقت کو کس طرح دیگر الفاظ میں اس سے زیادہ وضاحت سے بیان کیا گیا ہے۔ سورہ آل عمران کی آیت نمبر 82 میں کہا ہے کہ افغیر الدین اللہ یبغون، سورۃ نمبر 3 کی آیت نمبر 82، کیا یہ لوگ خدا کے دین کے سوا کوئی اور دین اختیار کرنا چاہتے ہیں، کیا انہیں کسی اور دین کی تلاش ہے؟ اب دیکھیے کہ یہ جو دین خداوندی یا دین اللہ یہاں کہا گیا ہے، اس کے بعد اس کی تشریح کن الفاظ میں کی گئی کہ کیا یہ کسی اور دین کی تلاش کر رہے ہیں، اور پھر کہا جا رہا ہے کہ ولہ اسلم من فی السماوات والارض طوعا وکرہا والیہ یرجعون، سورۃ نمبر 3 کی آیت نمبر 82۔
हालांकि ये देखते नहीं कि कायनात की पस्तियों और बुलंदियों में जो चीज़ है वो तो अन वकरहन उसी के कवानीन के सामने सर तस्लीम खम किए हुए हैं। ये है वो दीन जो पूरी खारजी कायनात को मुहित है, यानी वो निज़ाम खुदावंदी जिसके मुताबिक ये कारगह कायनात सरगर्म अमल है। इससे दीन का मफहूम वाज़ेह हो गया, यानी वो निज़ाम जो कवानीन खुदावंदी के मुताबिक कायम हो और उसके सामने सरे तस्लीम खम किया जाए। इसके बाद ये कहा कि तुम भी इसका ऐलान कर दो कि हम खुदा ही के कवानीन के सामने सरे तस्लीम खम करते हैं और ये वो कवानीन हैं जो हज़रात अंबिया कराम अलैहिमुस्सलाम की विसातत से नौए इंसान को मिलते चले आ रहे हैं और अब कुरान करीम में दिए गए हैं। कहा कि अब ऐलान कर दो कि वनहनु लहू मुस्लिमून, सूरत नंबर 3 आयत नंबर 83, हम कवानीन खुदावंदी के सामने झुके हुए हैं। इसी का नाम इस्लाम है, यानी दीन खुदावंदी के सामने सरे तस्लीम खम कर देना, निज़ाम खुदावंदी के ताबे ज़िंदगी बसर करना। इसे फिर दोहरा दूँ कि पहले अशियाए कायनात के मुतालिक भी यही अल्फाज इस्तेमाल किया, यानी ये कि वो इस्लाम पर है, वलहू असलमो मनफिस समावाती वल अर्द, असलमो मनफिस समावात, ठीक है, वल अर्द, सूरत नंबर 3 आयत नंबर 82, कायनात की हर शय इस्लाम पर है, यानी कवानीन खुदावंदी के ताबे ज़िंदगी बसर करती है, उसके सामने सरे तस्लीम खम किए हुए हैं, उसकी इताअत इख्तियार किए हुए हैं, उसके ख़िलाफ़ कहीं नहीं जाती। और तुम भी ऐ जमात मोमिनीन कह दो कि वनहनु लहू मुस्लिमून, सूरत नंबर 3 आयत नंबर 83, हम भी उसी के सामने सरे तस्लीम खम करते हैं। ये हुआ इस्लाम। और इससे अगली आयत में है, वमन यब्तगी गैरल इस्लामी दीनन फलन युक्बला मिन्हु वहुवा फिल आखिरति मिनल खासिरीन, सूरत नंबर 3 की आयत नंबर 84। जो शख्स भी अल इस्लाम के सिवा, जिसकी तरफ ऊपर इशारा किया गया है, कोई और दीन इख्तियार करेगा तो वो खुदा के यहाँ काबिल कबूल नहीं होगा। ऐसे लोग आखिर अम्र देख लेंगे कि वो किस कदर खसारे में रहे। यहाँ इस्लाम का मफहूम भी वाज़ेह हो गया और दीन का मफहूम भी बिल्कुल वाज़ेह हो गया। दीन निज़ाम खुदावंदी, कवानीन खुदावंदी की इताअत करना अल इस्लाम है। कायनात में भी यही निज़ाम कार फरमा है और कायनात की हर शय इस्लाम से चल रही है, कवानीन खुदावंदी की इताअत कर रही है। इंसानों की ज़िंदगी में भी यही होना चाहिए कि वो कवानीन खुदावंदी, निज़ाम खुदावंदी की महकूमियत और इताअत इख्तियार करें। इन आयात से वाज़ेह है कि दीन नाम है उस निज़ाम का जिसे कवानीन खुदावंदी के मुताबिक मुतशक्किल किया जाए, जिसमें हर फर्द खुदा और सिर्फ़ खुदा की महकूमियत इख्तियार करें, जिसमें कानून सिर्फ़ खुदा का नाफिज हो। सवाल ये है कि इस कानून की इताअत से क्या होगा। जवाबन कहा कि इंसान के हर अमल का सही सही नतीजा मुरतब होता चला जाएगा। अब ये ज़ाहिर है कि ऐसा निज़ाम जिसमें इताअत और महकूमियत सिर्फ़ कवानीन खुदावंदी की इख्तियार की जाए, उसी सूरत में मुमकिन है कि उम्मत मुस्लिमा जमात मोमिनीन की अपनी आज़ाद ममलिकत हो जिसमें वो इन कवानीन को नाफिज करने का पूरा पूरा इख्तियार और इख्तदार रखे, जिन्हें अल्लाह ताला ने अपनी तरफ से नासिल किया है और अब कुरान के अंदर महफूज कर दिया है। बाल्फाज दीगर, दीन के तमक्कुन के लिए मुसलमानों की अपनी आज़ाद ममलिकत का वजूद नागुज़ीर है। इसके बग़ैर अद्दीन या अलिस्लाम के मुताबिक ज़िंदगी बसर करना मुमकिन ही नहीं। ये ममलिकत कुव्वत के ज़ोर पर दूसरों से छीनी नहीं जाती, गसब नहीं की जाती, इसमें सलबो नहब नहीं होता। ये ममलिकत नतीजा होती है जमात मोमिनीन के ईमान और आमाले सालेह का। इसका मकसद होता है दीन का तमक्कुन। देखिए सूरह नूर की इस आयत में इस हकीकत को कैसे वाज़ेह और बलीग अंदाज़ में बयान किया गया है। यहाँ कहा गया है, वअदल्लाहुल्लज़ीन आमनु मिनकुम वअमिलुस्सालिहात लयस्तखलिफन्नहुम फिल अर्द, सूरत नंबर 24 आयत नंबर 55। वो लोग जो कवानीन खुदावंदी की सदाकत पर यकीन रखें और उनके मुताबिक ऐसे काम करें जो उनकी मुजमिर सलाहियतों की नशोनुमा और नमूद व ज़हूर का बाइस हों, उनसे खुदा ने यह वादा कर रखा है कि वह उन्हें इस दुनिया में हुकूमत और ममलिकत अता करेगा। आप गौर फरमाइए कि इसमें इस्तखलाफ फिल अर्द का कितना हतमी और यकीनी वादा किया गया है। चीज़ें यहाँ से वाज़े हो जाती हैं। ईमान और आमाले सालेहा के मुतालिक अगर ये परखना हो कि वो वाकई हमारा ईमान खुदा के मयार के मुताबिक है और हमारे आमाल
आमाल सालेह हैं तो उसका देखने का टेस्ट ये होगा कि ये देखा जाए कि इस दुनिया में इस्तखलाफ फिल अर्द यानी हुकूमत ममलिकत हासिल होती है या नहीं। ये खुदा का वादा है और खुदा अपने वादे की कभी खिलाफ वर्जी नहीं करता। वादे के कानून, वादे का जो कानून है यानी हर शय अपने वादे के मुताबिक है, वादे के कानून यानी कि वादे के माने कानून के हैं, वादे के माने सुन्नतुल्लाह के हैं कि ये अल्लाह की सुन्नत है, ये अल्लाह का कानून है, ये अल्लाह का वादा है। क्या कि ईमान और आमाल सालेहा का नतीजा इस्तखलाफ फिल अर्द है। जान मन मैं आगे चलकर बयान करूंगा कि जब दीन मजहब में बदल गया तो फिर इन आयात के मानी भी कुछ से कुछ हो गए, खिलाफत फिल अर्द के मानी भी कुछ और ले लिए गए। कहा गया कि इससे मुराद रूहानी खिलाफत है। आपको शायद ये इल्म ना हो कि ये जो हमारे यहाँ के मजहबी पीराने तरीक़त होते हैं जिनके लोग मुरीद होते हैं और इनमें से जो ज़्यादा मुकर्रब होते हैं उन्हें उनका खलीफा कहा जाता है, उन्हें खिलाफत अता होती है। तो अब ये वो खिलाफत है जिसके लिए ममलिकत की हुकूमत की ज़मीन की ज़रूरत ही नहीं होती, ये रूहानियत की खिलाफत होती है। और कहा यह जाता है कि ये इस दुनियावी खिलाफत से बहुत बुलंद बाला चीज़ है। लेकिन अल्लाह ताला ने तो यहाँ लयस्तखलिफन्नहुम फिल अर्द सूरत नंबर 24 आयत नंबर 55 कहा था, और फिर अर्ज कहा तो इसके मायने कर दिए गए अरदुल जन्ना यानी जन्नत की ज़मीन में जाकर ये इस्तखलाफ मिलेगा, यहाँ नहीं। लेकिन ये तो अज़ीज़ान मन कुरान करीम है, ये तो इंसान को कहीं भागने नहीं देता, वो खुद फरेबी में मुबतला होने नहीं देता, वो मुगालता आफरीनी के निशानात को ख़त्म कर देता है। यहाँ ये कहा कि लयस्तखलिफन्नहुम फिल अर्द, इसके साथ ही कहा कमस्तखलफल्लदीन मिन क़ब्लिहिम सूरत नंबर 24 आयत नंबर 55, यानी जैसा कि इनसे पहली अकवाम को इस दुनिया में हुकूमत अता हुई थी, अब ये जो हुकूमत है जो अकवाम साबिका को अता हुई थी वो तो बहरहाल इसी ज़मीन पर हुई थी, हुकूमत इसको कहा जाएगा, ममलिकत इसे कहा जाएगा, इसके सिवा तो इसके दूसरे माने किए ही नहीं जा सकते। ये है माने इस्तखलाफ के, यानी इस ज़मीन पर अपनी ममलिकत का कायम होना, यानी इस ज़मीन पर। अब इस इस्तखलाफ फिल अर्द के लिए मकसद क्या है, क्यों ये ममलिकत दी जाती है, ये वो मकसद कौन सा मकसद है अज़ान मन जो इस ममलिकत को, इस हुकूमत को दुनिया की ममलिकतों और हुकूमतों से मुनफरिद कर देती है, मुख्तस कर देती है, मुतमयस कर देती है। और यहीं ये सारी हकीकत वाज़े हो जाती है कि इस्लाम क्या है और इसके मुताबिक ज़िंदगी कैसे बसर की जाएगी। कहा कि ये इस्तखलाफ फिल अर्द, ये हुकूमत, ये ममलिकत इसलिए अता की जाती है, वला युमक्किनन्ना लहुम दीनहुम अल्लज़ी इर्तदा लहुम वला युब्दिलन्नहुम मिन बाद खौफिहिम आमना सूरत नंबर 24 आयत नंबर 55। मकसद इससे यह है कि वो दीन, वो निज़ाम खुदावंदी जिसे खुदा ने इनके लिए मुंतखब किया है उसका तमक्कुन हो जाए, वो अमलन कायम हो जाए, नाफिज हो जाए, इस्टेब्लिश हो जाए, सब्त हो जाए, वो ममलिकत जो ईमान और आमाल सालेहा के नतीजे में खुदा की तरफ से मिलती है। इसका मकसद होता है दीन का तमक्कुन। नज़र आ गया कि दीन नाफिज और कायम और जारी और सारी ही अपनी आज़ाद ममलिकत के अंदर हो सकता है। अब इस तमक्कुन दीन का नतीजा क्या होता है, कहा वला युबद्दिलन्नहुम मिन बादी खौफिहिम आमना सूरत नंबर 24 आयत नंबर 55। इससे पहले अगर ये खौफ में रहते थे तो अब ये हर किस्म के खौफ और हुजून से महफूज होकर अमन और इत्मीनान की ज़िंदगी बसर करने के काबिल हो जाएंगे। अमन और इत्मीनान की ज़िंदगी तो ज़िंदगी के नेगेटिव मनफियाना पहलू हैं, ख़तरात से महफूज होना है, इसमें कोई अचीवमेंट फौज नहीं होती, कोई हासिल नहीं होता। एक परिंदा कफस के अंदर बिल्कुल महफूज व मामून होता है, लेकिन सिर्फ अमन नसीब हो जाना तो ज़िंदगी का मकसद नहीं है। अमन किसी मकसद के हुसूल के लिए नसीब होता है कि इंसान इत्मीनान खातिर से अपने इस मकसद को हासिल कर सके। अब सवाल यह है कि वो मकसद क्या है। इसके लिए कहा कि याबुदूननी ला युशरिकून बी शैअ सूरत नंबर 24 आयत नंबर 55। अब यहाँ याबुदूननी का तर्जुमा आपको कुरान करीम के तराजी में जहाँ भी आप देखेंगे मिलेगा, ताकि वो हमारी परस्तिश कर सकें और इसमें शिर्क ना करें। तो अब यहाँ फिर वो बात वाज़े हो गई कि परस्तिश के लिए तो अपनी ममलिकत की ज़रूरत ही नहीं है,
پرستش تو ہر قسم کی حکومت کے اندر کی جا سکتی ہے ہم ہندوستان میں تقسیم سے پہلے بھی انگریزوں کی مملکت میں اس کے بعد بھی جو حکومت قائم ہوئی اس میں پوری کی پوری نمازیں پڑھنے کے روزے رکھنے کی جتنے بھی دین کے ارکان کہے جاتے ہیں ان پر عمل پیرا ہونے کی پوری پوری آزادی تھی اور اجازت تھی حالانکہ وہ حکومت غیروں کی تھی تو سورہ فاتحہ میں آگے چل کر بیان کروں گا اس میں اس کے لیے اگلا ہی لفظ نعبدو ایاک نعبدو آئے گا اس نعبدو کے معنی کیا ہیں اس کا معنی ہوتا ہے محکومت محکومیت اختیار کرنا کہا کہ اس مملکت کے تمکن یعنی کہ بات سمجھ میں آ رہی ہے آپ کے یعبدوننی جو آیا ہم نے اس کو پرستش کے معنی میں لے رکھا ہے اور میں نے پھر عرض کیا کہ پرستش تو آپ کسی محکوم علاقے میں وہاں پر بھی کی جا سکتی ہے ٹھیک ہے لیکن نعبدو اس کا معنی ہوتا ہے محکومیت اختیار کرنا کہا کہ اس مملکت کے تمکن کا اسٹیبلش قائم ہونے کا مقصد یہ ہے کہ تم ہر خوف اور ہر خطرے سے مامون اور محفوظ ہو کر صرف ہمارے قوانین کی محکومیت اختیار کرو اور اس میں کسی انسان کے حق حکومت کا کوئی دخل نہ ہو اس کا کوئی اقتدار نہ ہو اس کا کوئی اختیار نہ ہو یہ وہ چیز ہے جس کو توحید کہا جائے گا یہ قوانین خداوندی کی اطاعت ہے یہ الدین یا الاسلام ہے اور اس کے بعد کہا کہ وَمَنْ كَفَرَ بَعْدَ ذَلِكَ فَأُولَئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ سورۃ نمبر 24 آیت نمبر 55 دین کا مفہوم اس قدر واضح طور پر سامنے آ جانے کے بعد اس قدر کلیئر ہو جانے کے بعد یہ پتہ چل جانے کے بعد سامنے آ جانے کے بعد جو اس سے انکار کرے گا یا سرکشی برتے گا تو سمجھ لیجئے کہ وہ صحیح راستہ چھوڑ کر غلط راستے پر گامزن ہو گیا جیسا کہ آگے چل کر اس کے مناسب مقام پر بتایا جائے گا کہ الدین کے دو اہم گوشے ہیں وہ دو اہم گوشے کون سے ہیں اقامت الصلاۃ اور ایتاء زکاۃ چنانچہ مذکورہ بالا آیات کے بعد جو ابھی میں نے پیش کی ہے آپ کے سامنے یہ کہا کہ وَأَقِيمُ الصَّلَاةَ وَآتُ الزَّكَاةَ وَأَطِيعُ الرَّسُولَ لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ سورۃ نمبر 24 آیت نمبر 56 یعنی استخلاف فی الارض سے مقصد یہ ہے کہ دین کا تمکن ہو جائے الدین کا اس سے تم اس قابل ہو جاؤ گے کہ اقامت الصلاۃ اور ایتاء زکاۃ کا فریضہ ادا کر سکو اور اپنے معاشرے کو ان خطوط پر متشکل کرو جن سے نوع انسانی کو زیادہ سے زیادہ سامان نشوونما ملتا جائے یہ چیز انفرادی نہیں اجتماعی ہے یہ سب کچھ ایک نظم و ضبط کے تابع ہوگا اس کے لیے ضروری ہے کہ تم اپنے اجتماعی نظام کے مرکز رسول کی اطاعت کرو اس کا نتیجہ یہ ہوگا کہ تم پر نوازشات خداوندی کی بارش ہوگی غور فرمایا آپ نے کہا یہ گیا ہے کہ جسے آپ نماز پڑھنا یا زکوٰۃ دینا کہتے ہیں اس کے لیے اقامت الصلاۃ اور ایتاء زکوٰۃ کے الفاظ ہیں کہا کہ یہ فریضہ ادا ہو سکتا ہے اپنی آزاد مملکت کے اندر جہاں دین کا تمکن ہو جہاں قوانین خداوندی کا تمکن نہ ہو جہاں خدا کے قوانین خدا کا نظام قائم نہ ہو وہاں اقامت الصلاۃ اور ایتاء زکوٰۃ نہیں ہو سکتی دوسروں کی محکومیت میں دوسروں کی نہیں بلکہ خود اپنی مملکت میں بھی اگر قوانین خداوندی نافذ نہیں الدین کا نظام قائم نہیں تو وہاں بھی نہ صلاۃ قائم ہو سکتی ہے نہ ایتاء زکوٰۃ ہو سکتی ہے عزیزان گرامی قدر اس کا مفہوم ذرا آگے چل کر آئے گا لیکن قرآن کریم نے سورہ الحج میں اسے واضح بیان کر دیا جہاں مومنین کے متعلق یہ کہا ہے الذین ان مکناہم فی الارض اقاموا الصلاۃ وآتوا الزکاۃ وامروا بالمعروف ونہوا عن المنکر وللہ عاقبۃ الامور سورۃ نمبر 22 آیت نمبر 41 یہ وہ لوگ ہیں کہ جب انہیں زمین میں تمکن حاصل ہوگا ان کی اپنی مملکت قائم ہوگی تو یہ اقامت الصلاۃ اور ایتاء زکاۃ کا فریضہ ادا کریں گے ان تمام احکامات کو نافذ کریں گے جنہیں یہ نظام قوانین خداوندی کی روح سے صحیح تسلیم کریں گے اور ان امور سے قانوناً روکیں گے جو ان احکام کی روح سے قابل تسلیم نہ ہوں گے غرض یہ کہ اس میں امور کے فیصلے تمام امور کے فیصلے آخر الامر قوانین خداوندی کے مطابق طے ہوں گے اس لیے کہ اللہ تعالیٰ نے واضح الفاظ میں کہہ دیا ہے کہ حق حکومت صرف خدا کو حاصل ہے ان الحکم الا اللہ سورۃ نمبر 12 آیت نمبر 40 اور اس حکومت خداوندی کے متعلق پھر اگلی وضاحت یہ کر دی کہ یہ جو کہا گیا ہے حکومت کا حق صرف خدا کو حاصل ہے تو خدا تو ہمارے سامنے نہیں وہ تو نظر نہیں آتا وہ تو براہ راست کوئی حکم نہیں دیتا اس کی تو ہم بات ہی نہیں سن سکتے تو پھر اس حکومت یعنی کہ یہ حکومت کو کیسے قائم کیا جائے گا اس کی حکومت کیسے قائم ہوگی اس چیز کا کیا ذریعہ ہے
क्या हम खुदा की इताअत कर रहे हों, खुदा की महकूमियत इख्तियार कर रहे हैं। इसके लिए उसने कहा कि हम अपनी इताअत और महकूमियत एक डिक्टेटर की तरह नहीं बल्कि कानून के ज़रिए कराना चाहते हैं, और वो कानून हमने अपनी किताब के अंदर गैर मुतबद्दिल मुकम्मल और महफूज शक्ल में दे दिया है। लिहाजा अद्दीन के माने होंगे वो निज़ाम ज़िंदगी जिसमें खुदा की किताब के मुताबिक हुकूमत कायम की जाए, और यही कुरान करीम की रूह से ईमान और कुफ्र में ख़त इम्तियाज़ है। आप गौर कीजिए कि सूरतुल माईदा की आयत नंबर 44 में कैसे वाज़ अल्फाज में कहा गया वमन लम यहकुमु बिमा अनज़लल्लाहु फ़ौलाइका हुमुल काफिरून, सूरत नंबर 5 आयत नंबर 44। याद रखो जो लोग किताब खुदावंदी के मुताबिक हुकूमत कायम नहीं करेंगे उन्हीं को काफिर कहा जाएगा। खुद नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से भी इरशाद फरमाया कि फ़ाहकुम बैनहुम बिमा अनज़लल्लाह, सूरत नंबर 5 ही की आयत नंबर 48। ए रसूल तुम इनके फ़ैसले किताबुल्लाह के मुताबिक करो। यह है अजीज़ान मन अद्दीन का मफहूम, यानी वो निज़ाम ज़िंदगी, वो निज़ाम ज़िंदगी जिसमें हक़ हुकूमत खुदा को, सिर्फ़ खुदा को हासिल हो, उसी के अहकाम नाफिज़ हों, उसी के कवानीन जारी और सारी हों, और दूसरी तरफ इंसान इन कवानीन की इताअत और महकूमियत इख्तियार करें ताकि उनके नताइज खुदा के कानून मकाफात अमल के मुताबिक मुरतब और बरामद हो। ये वो नक्शा है, वो ज़िंदगी का निज़ाम है जिसे अद्दीन कहा जाता है, जिसे दीन खुदावंदी कहते हैं। इस दीन को कायम करने वाले और इसके सामने सर तस्लीम खम करने वाले ये मुस्लिम हैं। ये निज़ाम हयात इस्लाम कहलाता है, और ये है वो चीज़ जो इस आयत के अंदर आई है, जो हमारे सामने है, यानी मालिक यौमिद्दीन। नाज़रीन इकराम, यहाँ पर आज के इस दर्स को ख़त्म करते हैं, और कल हम अगले दर्स में इस बात को यहीं से शुरू करेंगे कि अब मालिक यौमिद्दीन आपके समझ में आ गया कि दीन है क्या, अब उसकी कैफियत क्या होगी, इस पर हम अगले दर्स में बात करेंगे। वमा अलैना इल्लल बलाग़ुल मुबीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।